Hello everyone. So today we are starting with advance accounts. And before we start with the subject, let me first tell you the difference between your CPT, that is fundamentals of account, your IPCC group 1 accounts, and then finally now we have advance accounts. Have you ever thought why these three subjects are like this named? Why don't they just call it accounting, simply accounting? What do you learn in your CPT? Fundamentals, all your basics, like the basic really concepts, okay? But no doubt those basic concepts become your base for even your IPCC and even for final for that matter. So considering that, that is your base. Now earlier, before your IPCC, we had got like P2 and we had got even PCC. Usme we had got both these accounts were combined. We had single subject for accounts, okay? And this whole syllabus that we have in both was combined together in just one subject. So obviously what was happening with so many chapters, they couldn't test you on everything. Plus the syllabus was really very vast. So then they came out with this plan of splitting the subject. And what they did was in accounting, that is your group one, they kept your, you know, the easier chapters over there. Though the number of chapters are more over there, you would see that they are much easier compared to our group two. That's what it was meant to be, okay? But if you would see, ideally, students find advanced accounting easier. And the reason being very simple, since you already have a good base, not only your CPT but also IPCC, it gives you much easier thing, okay? And the even more important part is in your advanced accounts, your chapters are very, I would say, all different. They're not linked with each other, okay? So if I say banking, you would have everything of banking over there. And banking, obviously, since you're learning for the first time, you would not have a very high level. You will be having normal, average level. So it becomes an easy chapter, okay? Whereas in your group one, you have something like partnership, you have your single entry, where something or the other you have done in your 11th, 12th, your CPT. So considering that, usme thoda sa advanced level aata hai, but when it comes to us, everything is new for us. Branch, departmental, we have not done anywhere before, okay? So your syllabus of this advanced accounts has been selectively taken. You know, you have got 9 to 10 chapters and you have got your 9 accounting standards, okay? 100 marks in your group 1 and 100 marks in your group 2. Definitely, if you see the time involved, your group 2 will be taking lesser time to study, okay? Because of the number of chapters being less. Haan, but it gets compensated with your accounting standards, which are at a higher level compared to your group 1, okay? So this is the basic thing that we have. As far as we are going to be doing our learning, we are going to be learning totally in a conceptual manner, okay? We've got your entire book, if you would see. In fact, come to the index, I'll explain to you once. This is your book one that you have today. And we have total two books in this. That is your this one and your accounting standards, okay? As you will see, we have got like 11 chapters here, but out of that, I consider the first chapter basic concepts really not, it's just a revision, okay? We'll go through that like really quickly. And then we have got branch, departmental. If you would see the chapters, I consider 10 now. Now I'm not considering the first one. Branch is a big chapter you have. Debentures is a bigger chapter, is another big chapter. Partnership account, 3. You have insurance company. And absorption, amalgamation. These are the 5 big chapters you have, and the other 5 are small or medium-sized chapters. Even for that matter, banking is a very small chapter compared to insurance. Okay, how we will be learning is we'll be learning one small chapter, one big, one small, big, like that, balancing it out so that it doesn't become too burdensome. Okay, and then accounting standards obviously we'll be doing later. So around 60 to 70 days we require, around 65 days odd, to complete this entire syllabus, okay? I hope it's clear. Today we'll be starting with underwriter's liability. That is a small chapter, simple chapter, but very scoring. And yes, the beauty of my advanced accounting is that since you have very few limited chapters, everything turns up in your exam. In a maybe 4-mark question, maybe in a 16-mark question, but everything will turn up, okay? And that distinguishes again from your group one, where I'm not sure whether all chapters will come. In fact, it's very difficult for all chapters to come. But here, every single chapter, some small question or the other, they are going to ask you. Okay? And achieving 80 plus at least should be our aim. But definitely 90 plus is achievable in this subject.
ओके, इट इज वेरी वेल अचीवेबल बिकॉज वॉट यू लर्न इन दैट बाउंड्री इज ओनली क्वेश्चन आस्ट, दे डोंट ड्रिफ्ट अवे टू मच. ओके, एक चैप्टर था इलेक्ट्रिसिटी कंपनी करके जो बहुत ड्रिफ्टिंग चलता था उसमें, वो चैप्टर हटा दिया सिलेबस से, तब से दिस हैज बिकम इवन मोर स्कोरिंग. बस एक ही है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी अच्छे से करने का, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. स्टूडेंट्स अपने एएस को एकदम लाइटली लेते वो मत करना, ठीक है. सो बिफोर आई स्टार्ट नाउ विथ अंडर राइटर्स, टेल मी नाउ योर, हु इंट्रोड्यूस्ड अकाउंटिंग, हाउ डिड अकाउंटिंग ऑल स्टार्ट, आर यू अवेयर हाउ डिड अकाउंट स्टार्ट? Don't give these kind of serious looks, okay? So you can answer, how did account start? Achha, when did accounting come into picture? Nahin, double entry system wala. Haan. देखो अकाउंटिंग एज सच डबल एंट्री से ही डेवलप्ड. ओके, उसके पहले जो नॉर्मली लोग लिखते रहेंगे कुछ, यू नो, इतना इतना आया, इतना इतना गया, रियली स्पीकिंग वो इतना अकाउंटिंग इतना इफेक्टिव नहीं था. सो एक्चुअल व्हेन आई इज कंसिडर, वी कॉल हिम द फादर ऑफ अकाउंट्स, दैट पर्सन हु गेव अस द डबल एंट्री सिस्टम. नाम नहीं याद उसका. ओके, ही इज कॉल्ड या लुका दी पैसियोली. This person was actually an Italian economist. Aisa bhi nahi ka bhi accountant tha, he was an economist. And in one of his books of economics, he had given this concept, okay? And this concept of double entry, he had given way back in the year 1494. And he had not said anything about, aise karo, you know, accounting entries aise hona chahiye and all. He just said a concept, a very simple one, that in business, everything is going to be give and take. Whatever happens in business is going to be, something is coming, something is going, okay? There's nothing called free lunch, you know, everything we have to give and we will get something, it's like that. So considering that, he said, whatever you do in business will be having only two effects, right? What is going out and what is coming in? Simply speaking, your gain and your loss, something is happening there. And that's exactly what he did with this, and he gave this one small chapter in his economics book relating to this double entry, but he laid the foundation over there. And fir usi concept ko lekar 1494 se ab tak people are developing our accounts, you know, that's how it started. When accounting now, if you would see, we are all gone in a global level where we have our Ind AS also now. IFRS to international aur apne Ind AS hai, Indian accounting standards. To abhi ऑब्वियसली वो सिर्फ एक बेस था, उसके बाद सो मेनी ईयर्स वी हैव डेवलप्ड आर अकाउंट्स, एंड कंसिडरिंग दैट इट इज़ टू बी डन, लाइक ही हैज जस्ट गिवन द, आई वुड से द फाउंडेशन स्टोन्स ऑफ आर डबल एंट्री सिस्टम. ओके, देन आफ्टरवर्ड्स व्हेन वी बिकेम इंडिपेंडेंट, ओके, आर इंस्टीट्यूट वॉज फॉर्म्ड जस्ट इमीजिएटली आफ्टर इंडिपेंडेंस. यू नो व्हेन आर इंस्टीट्यूट वॉज फॉर्म, 1949, या इट वॉज जस्ट हार्डली टू ईयर्स एंड वी वर, आर इंस्टीट्यूट वॉज फॉर्म्ड. So the whole idea of the institute, the forming of that was ki having someone in accounts and auditing. That was the main purpose of having our institute, okay? So obviously considering accounts is our domain, we are becoming chartered accountants. We can't learn accounts in a casual manner. We might learn other subjects in that way. But when it comes to accounts and audit, we can't learn it in casual manner because we are the topmost people here, okay? Accounts mein and audit mein, nobody can beat us. And that's exactly how you're supposed to learn your subject. Not, bas mere marks aa gaye, mujhe 80 mil gaya, 90 mil gaya, I'm so happy. Of course, that is one very important thing. But end of the day, your entire accounting depends. I mean, your entire country's accounts depends on you. That's the way you have to look at it, okay? And as CAs, we have to be responsible here. So when we learn, we should see to it that whatever we are doing, we are understanding and doing it, okay? Three things you have to take care of in the entire batch. One, what you're going to be doing, attend regularly, okay? Kuch bhi nahi samjha, to obviously doubts should be asked. But at the same time, since we are having recording here, if at all your doubts are there and the same doubts will come in the student's mind, so obviously it will be answered automatically. So taking care of those things, okay? And thirdly, what we should be doing? Regular, understanding your concepts, and thirdly, most important, होमवर्क एंड योर टेस्ट. ओके, होमवर्क जब भी करते ना, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन होता है. यहाँ पे वेन एवर आई एम टेलिंग यू ऐसा करो वैसा करो, आई एम देयर. सो वट एवर आई से यू टेक इट, हाँ अभी समझ गया. लेकिन जब खुद बैठते हम लोग करने लगते, ओके, इट इज़ डेफिनेटली अ डिफरेंट बॉल गेम ऑल टुगेदर.
उस टाइम पे इफ एट ऑल क्या होता है उस टाइम पे, नहीं समझा, यू स्टार्ट थिंकिंग अरे इसको ऐसे क्यों किया था, उसको वैसे क्यों किया था, देयर इज नोबडी टू काइंड ऑफ आई वुड से यू नो इन्फ्लुएंस यू देयर. यू आर थिंकिंग एंड दैट थिंकिंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट. एंड जितने मिस्टेक्स करते हो होमवर्क में, आई डोंट बॉदर, करो मिस्टेक्स, यू ऑलवेज लर्न फ्रॉम देम. ओके, सो आर होल एम शुड बी दैट वॉट यू शुड बी डूइंग, स्टडिंग प्रॉपरली एंड डूइंग योर होमवर्क एंड टेस्ट इन टाइम. ठीक है, समझ गए राइट? सो फाइनली लेट्स स्टार्ट नाउ विथ आर फर्स्ट चैप्टर. हियर इट्स चैप्टर नंबर 4, अंडर राइटर्स लाइबिलिटी एंड बेसिक कंसेप्ट. एक बार जस्ट फ्लिप थ्रू कर लेते. ओके, वॉट इज अकाउंटिंग? आई होप यू रिमेंबर, इट्स एन आर्ट. आर्ट ऑफ डूइंग वॉट? रिकॉर्डिंग, देन क्लासिफाइंग, समराइजिंग, इंटरप्रिटिंग एंड कम्युनिकेशन ऑफ योर फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन. ओके, it's simply the language of business wherein I come to know what I have done in business and what I have earned in that. Okay, so that's what we have. Then who are the users of financial statements? A very basic question, bol do. Owners, management, investors, employees, customers, suppliers, very good, credit rating agencies, government or कॉम्पिटिटर्स. वो पॉइंट अवॉइड करते हैं हम लोग, बट या एवरीबडी इज इंटरेस्टेड इन योर बिजनेस. सो कंसिडरिंग दैट FS इज मेंट फॉर everyone. ओके, देन एक छोटा सा टेबल दिया वहाँ पे. देखो फर्स्ट पेज पे दीज कंसेप्ट आर गिवन ओवर देयर. फटाफट रिवाइज करते. एसेट्स वैल्यूएशन में आई हैव गॉट 4 कंसेप्ट. गोइंग कंसर्न, वॉट इज गोइंग कंसर्न? दैट बिजनेस विल कंटिन्यू फॉर द फोर्सिएबल फ्यूचर. क्या होता है ना, द वर्ड इज गोइंग कंसर्न, मीन्स यू गोना गो ऑन. ठीक है, एंड यू डोंट हैव अ इंटेंशन और द नीड टू क्लोज डाउन, एटलीस्ट इन द इमीडिएट नियर फ्यूचर. अब नियर फ्यूचर यहाँ पे ये नहीं होता है 10 साल इज नियर फ्यूचर. ओके, एक साल के ऊपर अगर चल सकता है बिजनेस तो इट्स कंसिडर्ड गोइंग कंसर्न इज प्रॉपर, देर इज नो प्रॉब्लम एज सच. ओके, दूसरा कंसेप्ट है कॉस्ट कंसेप्ट. यू आर गोना बी शोइंग एसेट्स एट कॉस्ट. रियलाइजेशन, रियलाइजेशन मीन्स वॉट? If at all you know my intention is not using the asset but now selling the asset, फिर तुम उसको cost पर मत दिखाओ, तब यू start showing it at realizable value. That is called realization concept. Fourth में आता है conservatism. What is conservatism? Being prudent. Prudent का मतलब होता है हाँ profits, जो भी profits है, income है, उसको ignore करो, लेकिन anticipate all your losses and all. इसका simple practical example while valuing your assets. वी जस्ट सेड ना एसेट वैल्यूएशन में करंट एसेट्स ले लो. हाउ डू यू वैल्यू योर इन्वेंट्री? कॉस्ट और NRV, विच एवर इज लोअर. क्यों लोअर लिया मैंने, हायर क्यों नहीं लिया? बिकॉज कंजर्वेटिज्म. लोअर लेंगे तो अच्छा रहेगा. ओके, उसमें ज़्यादा मिला तो वेरी गुड, उससे कम तो नहीं मिलेगा, एटलीस्ट वी नो दैट. वही कंसेप्ट होता है कंजर्वेटिज्म. देन इनकम मेजरमेंट इज पीरियोडिसिटी. पहला कंसेप्ट पीरियोडिसिटी क्या था? जैसे हमने अभी बोला बिजनेस विल गो ऑन, गोइंग कंसर्न विल गो ऑन एंड ऑन एंड ऑन, तो इसका मतलब वी नीड टू अंडरस्टैंड ना, एकदम 15-20 साल बिजनेस करने के बाद आई कम टू नो माई गॉड मैंने पूरे 15 साल लॉस किया, क्या फ़ायदा? यू शुड बी नोइंग योर थिंग्स ड्यूरिंग द पीरियड. एंड देयरफॉर हम लोग उसको अपने बिजनेस लाइफ को वी स्प्लिट इन टू पार्ट्स. वी तो अज्यूम बिजनेस विल गो ऑन टिल इटर्निटी, बट वो प्रैक्टिकल नहीं होता है. सो कंसिडरिंग दैट एवरी ईयर वील बी शोइंग पीरियोडिसिटी मीन्स एनी पीरियड यू टेक क्वार्टरली, यू टेक एनुअली, नॉर्मली पीपल टेक इट एनुअली. ओके, सेकेंड फॉर इनकम मेजरमेंट यूज मैचिंग कंसेप्ट. वॉट इज मैचिंग? मैचिंग योर, नहीं कंसिस्टेंसी अलग चीज है. ओके, मैचिंग योर इनकम एंड योर एक्सपेंसिज, आई पुट इट लाइक दिस. ओके, तुमने कभी ऑब्जर्व किया हम लोग क्लोजिंग स्टॉक क्यों लेते हैं? क्लोजिंग स्टॉक लेने का पर्पस, ये ट्रेडिंग अकाउंट जो हम लोग बनाते हैं, ठीक है, ओपनिंग स्टॉक के समझ लो अपने पास 100 यूनिट्स थे, वॉट एवर इट, फिर मैंने परचेसेस किया अगेन से 300 यूनिट्स, अगेन वॉट एवर इट, आई डोंट केयर अबाउट द रेट, फिर मैंने सेल किया एंड आई सोल्ड 250 यूनिट्स एट अगेन वॉट एवर इट. अब अगर मैं देखूँ तो डेबिट में मेरे 400 आइटम्स है और क्रेडिट में मेरे 250 आइटम्स है, तो बट ऑफकोर्स दिस इज नॉट मैचिंग, इससे तो प्रॉफिट कैलकुलेट हो ही नहीं सकता करेक्टली. सो आई विल शो माई क्लोजिंग स्टॉक ऑफ 150, शोइंग इट एट कॉस्ट बिकॉज ये दोनों कॉस्ट पे, समझा? तो मुझे एग्जैक्टली समझेगा सेल्स में तुमने कितना अर्न किया. हाँ, बाई चांस अगर NRV कम हो गया तुम्हारे इन्वेंट्री का, NRV कम हो गया तो वो भी तो लॉस ही है ना,
तो वो भी ऑटोमेटिकली कंसिडर हो जाता है इफ़ यू टेक कॉस्ट टू एनआरवी विच एवर इज लो. बट मैचिंग का मतलब यही होता है कि यू हैव टू मैच योर इनकम एंड योर एक्सपेंसेस. ओके, थर्ड इज अक्रूअल. अक्रूअल टू बेसिस वी हैव, एक कैश बेसिस एक अक्रूअल बेसिस, राइट. कैश बेसिस जैसे कैश आता है जाता है, अकाउंटिंग करो. ये होता है कोई बिजनेस में? कोई बिजनेस में एनपीओस में, क्योंकि क्या करेंगे वो लोग, ठीक है. बट एनपीओस में भी इफ यू विल सी, वो लोग भी अक्रूअल करते हैं, करते हैं. बट इफ यू सी समथिंग लाइक रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन, टेम्पल्स एंड ऑल, अब टेम्पल्स को क्या मालूम अक्रू करके थोड़ी रख सकते कि डोनेशन कितना आने वाला है, कितना पीपल आर गोइंग टू गिव मी, कुछ नहीं. जैसे होगा कैश पे होगा. सो दैट कुड बी एग्जाम्पल फॉर दैट. ओके, बट मैक्सिमम पीपल फॉलो अक्रूअल वेयर माई इनकम एंड एक्सपेंसिस आर अकाउंटेड फॉर वेन दे आर अर्नड और इनकर्ड बट नॉट रिसीव्ड और पेड. सिंपल, अक्रूअल, गोइंग कंसर्न एंड कंसिस्टेंसी, थ्री आर योर बेसिक अकाउंटिंग अजम्पशंस. तीनों फॉलो हो रहे हैं, कोई बात नहीं, रहने दो, क्योंकि फॉलो होना ही चाहिए, अजम्पशन है, ठीक है. इसमें से एक भी फॉलो नहीं हो रहा है, डिस्क्लोज करो. एस वन, गुड. अकाउंटिंग प्रोसीजर में देखो, पहले आता है सेपरेट एंटिटी. सेपरेट एंटिटी क्या है? बिजनेस एंड बिजनेसमैन आर डिफरेंट. ओके, अपने को लगता है मेरा बिजनेस, मेरा बिजनेस, मतलब मैं और मेरा बिजनेस हम एक है. नो, नॉट एट ऑल. अकाउंट्स का पहला रूल है बिजनेस और बिजनेसमैन अलग है, ठीक है. इसके लिए जब हम लोग कोई पैसे डालते हैं बिजनेस में, हमको लगता है मैं मेरे बिजनेस में डाल रहा हूँ, लेकिन बिजनेस के लिए वो कोई और डाल रहा है. सो दे शो दैट कैपिटल एज अ लाइबिलिटी. उसका सिंपल एग्जाम्पल है, तुम पैसे निकालते हो, हमको लगता है मेरा पैसा है. नो, बिजनेस के लिए तुम निकाल रहे हो, इसलिए इट्स योर ड्रॉइंग्स. तो कहने का मतलब ये है दैट सेपरेट एंटिटी कंसेप्ट इज द बेस फॉर माई अकाउंटिंग. ओके, देन ड्यूअल एस्पेक्ट. एवरी डेबिट हैज अ क्रेडिट. दिस आलू का पैसे ओलियर ऑलरेडी गिवन है ओलियर ओनली, कि जो भी रहेगा डेबिट क्रेडिट के बिना कंप्लीट ही नहीं हो सकता है, ठीक है. मनी मेजरमेंट. ओनली थिंग्स विच कैन बी मेजर्ड इन मनी कैन बी अकाउंटेड फॉर. कुछ चीज़ें होती है वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी, बट आई कांट मेजर इट, सो आई डोंट अकाउंट इट. बेस्ट एग्जाम्पल गुडविल. व्हाट यू आर सेइंग आई वुड अग्री, गुडविल सेल्फ जनरेटेड आई विल नॉट बी शोइंग, बट इफ आई हैव परचेस्ड आई विल शो ना. कुछ ऐसी चीज़ बोलो जो आई कांट मेजर इन मनी. सिंपल, मेरे ह्यूमन रिसोर्सेज. ह्यूमन रिसोर्सेज अपने लोग हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे बिजनेस के लिए, ठीक है. उनका एवरीथिंग, राइट फ्रॉम देयर ऑनेस्टी, देयर पंक्चुअलिटी, देयर सिंसियरिटी, राइट ना, हाउ देयर डूइंग देयर वर्क, एवरीथिंग, देयर एफर्ट्स दैट देयर पुटिंग इन. अभी सबको मैं बोलूँ मेजर करो कैसे दिखाएंगे, राइट. मेजर ही नहीं कर पाएंगे तो दिखाने का तो सेकेंडरी पॉइंट है. सो मनी मेजरमेंट इज दैट पॉइंट. ओनली वॉट इज आई कैन मेजर आई कैन टेक. भली आदि थिंग्स आर इंपॉर्टेंट फॉर मी. लोकेशन एडवांटेज आई हैव. लोकेशन एडवांटेज, वे यू आर लोकेटेड. आई नो इट इज़ इम्पॉर्टेंट, आई नो इट्स माई एसेट, बट आई कॉन्ट मेजर इट, सो आई कॉन्ट शो इट. सिंपल, ठीक है. एंड लाइक ही सेड करेक्टली, गुडविल का भी एग्जाम्पल ले सकते, बिकॉज गुडविल में भी सेम प्रॉब्लम. सेल्फ जनरेटेड आई कॉन्ट आइडेंटिफाई, तो दैट्स वाई आई कॉन्ट मेजर इट, सो आई डोंट शो इट. एंड देन कम्स फुल डिस्क्लोजर. जो भी इंपॉर्टेंट इन्फो है, क्योंकि अलग अलग पॉलिसीज तुमने चूज किए, तो तुम अच्छे से उसको डिस्क्लोज करो. दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ माई अकाउंटिंग. ओके, मटीरियलिटी. ओनली मटीरियल आइटम्स विच इज इम्पॉर्टेंट, येस, विच अफेक्ट्स द डिसीशंस ऑफ द यूजर्स ऑफ द एफएस, उसको डिस्क्लोज करो. ओके, वॉट अफेक्ट्स द यूजर्स ऑफ द एफएस? ऑब्वियसली समथिंग बिग एंड मेजर, राइट. यूजर्स तो वो कोई भी हो सकते हैं, जो हमने अभी स्टार्टिंग में बोला ना, राइट. कस्टमर्स, सप्लायर्स, आई मीन इन्वेस्टर्स एंड ऑल. सिंपल एग्जाम्पल, इफ आई टेल यू, अरे वो कंपनी में ना 100 रुपीज से कम इन्वेस्टमेंट वैल्यू किया था, 100 रुपीज से, ओ माई गॉड. आई मीन डज इट अफेक्ट एनीबडी? किसको क्या फर्क पड़ेगा? आई वॉन्ट टू इन्वेस्ट, आई विल इन्वेस्ट इन द कंपनी, राइट. बट वही चीज़ अगर मैं तुमको बोले, अरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं फॉलो किया इन्होंने, तो अफेक्ट करेगा या नहीं? खत्म. देन दैट इज मटीरियल. एंड एज अ अकाउंटेंट आई शुड सी दैट ऑल मटीरियल इन्फॉर्मेशन इज डिस्क्लोज प्रॉपरली. ओके, एंड लास्ट कंसेप्ट, कंसिस्टेंसी. क्योंकि अकाउंटिंग पॉलिसीज तुम्हारा चॉइस है, करेक्ट ना, यू हैव टू सी दैट यू मेंटेन द सेम कंसिस्टेंसी ऑफ द पॉलिसीज चोजन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. ऐसा नहीं कि हम चेंज नहीं कर सकते, बट अवॉइड इट. और चेंज तभी कर सकते हो पॉलिसीज इफ रिक्वायर्ड बाय लैब. लैब मीन्स लॉ, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एंड बेटर प्रेजेंटेशन.
या आगे चल के AS5 में आने वाला है, उस टाइम पे सीखेंगे, थोड़ा बहुत AS1 में भी ये पॉइंट आता है। समझ में आया? दीज आर बेसिक्स, सो आई एम गोइंग अ लिटिल फास्ट, ओके, कंसिडरिंग दैट ऑल स्टूडेंट्स नो दीज बेसिक्स। फिर भी सब थ्योरी में दिया हुआ है, जब भी तुमको टाइम मिले पढ़ लेना, एंड आई डोंट एक्सपेक्ट एनी बेसिक क्वेश्चंस, एटलीस्ट इन एडवांस अकाउंट्स, ठीक है? छोटे दो प्रॉब्लम्स से एक बार प्रॉब्लम्स देख लेते हैं। फिर लिस्ट ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एंड ऑल वो सब दिया है, वो तो AS के टाइम पे ही लगेगा तुमको। वो बीच में सब एक्सप्लेन किए हुए, वही अभी हमने जो अभी डिस्कस किए वो सब एक्सप्लेन किया हुआ है वापस। सो यू हैव ऑल योर नोट्स रेडी देयर। Even in our notes, you will see the questions that we have selected are like really good. Everything, your PM, your compilation, your study material, all has been covered. Just do this properly and along with this, do your practice manual properly. Okay, PM इसलिए मैं बोलती हूँ because इसमें कुछ थोड़े extra questions मिलते हैं, कुछ practice मिलता है। Accounts में कोई भी practical subject में जितना practice करोगे उतना अच्छा है, ठीक है? चलो, problem number one. What are the qualitative characteristics of the FS which improve the usefulness of the information furnished therein? Qualitative characteristics. What is it? How do you write the things? Anyhow, the language that you use should be understandable. Okay? So we have got the first attribute, the first quality that you should have in your FS is understandability. Everything should be clear, सिंप्लीफाइड एंड यू नो स्ट्रेट फॉरवर्डली पुट। ऐसा नहीं कुछ भी घुमा फिरा के लिखा है, आधा लिखा नहीं, आधा नहीं लिखा, वट एवर इट इज़, ओके? तो एक हो गया अंडरस्टैंडेबल। दूसरा, इट शुड बी रेलिवेंट इन द गिवन कॉन्टेक्स्ट। रेलिवेंस मीन्स अननेसेसरी के फालतू इतने डिटेल्स भी मत दो कि आदमी मेन पॉइंट को ही मिस कर दे। क्या होता है ना, कभी कभी एक पॉइंट रहता है, उसको आजू बाजू हम लोग इतना घूमते हैं कि मेन पॉइंट ही यू फॉरगेटिंग। इट्स कॉल्ड बीटिंग अराउंड द बुश। जो करना है वो रह जाता है साइड में। तो इसके लिए गिव ओनली रेलिवेंट इन्फो, बहुत ज़्यादा नहीं और बहुत कम भी नहीं। यू हैव टू बैलेंस इट आउट प्रॉपरली कि ये इंपॉर्टेंट है, इसको बोलना पड़ेगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इट्स ओके इफ आई डोंट गिव, बिकॉज इफ आई कीप गिविंग एवरीथिंग पीपल विल लूज द फोकस। सो रेलिवेंस शुड बी देयर। रिलायबिलिटी, व्हाट इज रिलायबिलिटी? वट एवर इन्फो यू गिव शुड बी रिलायबल, शुड बी ट्रू एंड फेयर, एंड एवरीथिंग शुड बी प्रॉपरली मैंशन। दैट इज माई रिलायबिलिटी पॉइंट, ओके? फोर्थली, comparable, comparable with your own past, right? That's why तो we said maintain consistency. नहीं तो क्या होगा, तुम्हारा change होते रहेगा, तुमको ही नहीं पता कि तुम क्या कर रहे हो। एंड लास्टली, अपना ऊपर का ट्रम्प कार्ड रहता है, एवरीथिंग दैट यू आर डूइंग शुड शो अ ट्रू एंड फेयर व्यू। तो फाइव कैरेक्टरिस्टिक्स दैट वी शुड हैव इन योर इन्फॉर्मेशन फाइनेंशियल्स, ओके? फाइव, फर्स्ट वन अंडरस्टैंडेबिलिटी, देन RR, रेलिवेंस एंड रिलायबिलिटी, फिर अपना कंपेरेबिलिटी एंड ट्रू एंड फेयर भी, तो अपना किधर भी डाल सकते हैं, ठीक है? एंड लास्टली, वन ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ FS इज न्यूट्रलिटी। डू यू अग्री विद द स्टेटमेंट? व्हाट इज न्यूट्रल? न्यूट्रल, अनबायस्ड, सिंपल वर्ड्स में अनबायस्ड। नाउ वेन एवर वी हैव आ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ठीक है, आ फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन, हम लोग को एज एन अकाउंटेंट वी शुड सी दैट एवरीथिंग इज बायस्ड, आई मीन अनबायस्ड। अनबायस्ड इन द सेंस, आई एम नॉट विद द क्लाइंट, आई एम नॉट अगेंस्ट द क्लाइंट, जो है सीधा है, ठीक है? कभी भी अपने क्लाइंट के साथ वी कांट हैव इमोशनल अटैचमेंट, कभी भी नहीं। क्यों? क्योंकि मुझे लगा रहे बेचारे का लॉस हो रहा है, बेचारे का ऐसे क्या करने का, बेचारे को इतना टैक्स पे करना पड़ेगा। व्हाट बेचारा? आई मीन व्हाई, क्यों बेचारा? अपना क्या लेना देना उससे, जो है वही हमको देना है सामने, ठीक है? तो न्यूट्रलिटी इज़ वेरी नेसेसरी, बिकॉज इफ आई एम बायस टूवर्ड्स माई क्लाइंट, या उल्टा भी हो सकता है, आई डोंट लाइक माई क्लाइंट, पैसे मिलते इसलिए चुपचाप बैठे, लेकिन आई डोंट लाइक हिज एटीट्यूड एंड ऑल, तो उल्टा काम करने का, उसको फालतू में तंग करने का, ये दे वो दे, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे एंड ऑल दैट, डोंट बी अनबायस्ड, बी स्ट्रेट फॉरवर्ड, ओके? एंड वेन इट अप्लाइज टू मी, सेम थिंग अप्लाइज टू माई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ओके? यू कैन नॉट बी बायस्ड इन एनी वे, वॉट इज देयर इज वॉट यू हैव टू शो, दैट्स ऑल। गॉट इट? That's my last one. Right? I'm repeating, ये basic chapter है, just a revision of your basic concepts. This is, I don't think, going to come in your exam. चलो फिर, like I said, today's chapter, underwriting. So,
branch departmental in between chapters are there, but that we have left. We'll be doing it later. Starting always with a simple chapter, and once you get accustomed to the speed, the style, then it becomes easier. Okay. So coming to now, underwriter's liability. Here my actual syllabus starts. तो सबसे पहले who is an underwriter? Underwriter is someone who is kind of, you can say, guaranteeing a certain thing to the company. Company, certain thing, what does that mean? It simply means that when a company is going for any public issue, are you aware that whenever we go for a public issue, whether it's an IPO, initial public offer, or FPO, there has to be a minimum subscription that has to be attained. मिनिमम सब्सक्रिप्शन अगर नहीं आता है वो कंपनी को, तो फिर क्या होता है? दिस एंटायर इशू इज गॉन. तुमको पैसे वापस देके खत्म करना पड़ेगा. इशू इज अ फेलियर, सिंपल वर्ड्स में. अब कंपनी इतना सब करके, इतने सब शेयर्स इशू कर रहा है मार्केट में, इतना बड़ा सब कुछ कर रहा है, इतने एडवर्टाइजमेंट करके, दे डूइंग ऑल दिस एंड दे कांट टेक द रिस्क ऑफ कि मिनिमम सब्सक्रिप्शन मिला ही नहीं हमको, हम क्या करें, और पूरा पैसा वापस दो. और फिर पैसे नहीं मिले वो तो अलग ही बात है, ऑफर तुम्हारा पूरा फेल हो गया, जो पर्पज से यू आर रेस मनी वो भी कुछ नहीं होगा. सो दिस रिस्क इज टू बिग टू टेक, एंड देयरफॉर कंपनीज अपॉइंट दिस अंडरराइटर्स. एंड अंडरराइटर्स का काम ही ये होता है कि बाबा जो शेयर्स पब्लिक लेंगे लेने दो, बाकी के शेयर्स वी प्रोमिस वी विल टेक. ओके, सो दे आर प्रोमिसिंग यू वॉट, दैट इफ पब्लिक डज नॉट buy the shares, we are going to buy the shares. Okay, so it's a kind of, you can say, a contract of not exactly insurance, but kind of that. Okay, wherein what you are doing, promising that if public don't buy, I'll buy the shares. इससे तुम्हारा फायदा क्या है? मिनिमम सब्सक्रिप्शन का झंझट नहीं, टेंशन नहीं, तुमको तो पक्का पैसा मिलने ही वाला है. एंड सेकेंडली उसका फायदा क्या? जैसे इंश्योरेंस अपने से प्रीमियम लेता है, वैसे ये हमसे कमीशन लेता है फॉर गिविंग ए सर्विसेज. एंड द कमीशन इज ऑन विच अमाउंट? द टोटल अमाउंट अंडर रिटन और वॉट ही हैज टू बाय? टोटल अमाउंट अंडर रिटन. वो गलत फहमी मत रखो कि अरे कुछ बाय नहीं करना पड़ा, क्या तेरे को कमीशन देने का. उसने जो रिस्क लिया है उसका कमीशन रहता है, पूरे अमाउंट पे ही विल गेट. ओके, नाउ वी कैन हैव इंडिविजुअल्स हु आर डूइंग अंडर राइटिंग, वी कैन हैव इवन वी हैव फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हु आर इनटू अंडर राइटिंग. ओके, in fact, in the market, capital market, we have got this concept called merchant banker. And merchant bankers, jo rehte na, like you will see almost all these big financial institutions that are there into merchant banking. Kotak, everybody knows, they are into merchant banking. Theek hai, HDFC is into merchant banking. Ye sab kahin na kahin underwriting karte hain. ठीक है, एक अलग एंटिटी फॉर्म करके दे डू दिस बिजनेस. ओके, और मर्चेंट बैंकर क्या करता है ना, उसमें ही गिव्स एडवाइस टू द इशू, सारे फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करता है, बिकॉज सेबी के बहुत गाइडलाइंस होते हैं व्हेन यू गो विद आईपीओ, वो सब फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करता है. ठीक है, एंड ऑन टॉप ऑफ इट ही डज अंडर राइटिंग सर्विस ऑल्सो. ओके, एडवाइजिंग, लीगल फॉर्मेलिटीज, सेबी के गाइडलाइंस एंड अंडर राइटिंग. सो अंडर राइटिंग डजेंट कम एज प्योर अंडर राइटिंग प्रैक्टिकली, इट कम्स इज अ बास्केट ऑफ सर्विसेज विच मर्चेंट बैंकर्स गिव, उसमें से वन सर्विस इज अंडर राइटिंग. ओके, सो यू हैव लाइक बिगीज इन दैट, यू हैव गॉट इवन स्मॉल कंपनीज, बट स्मॉल कंपनीज इतना बड़ा रिस्क ले नहीं सकते क्योंकि बहुत बड़े, इट्स गोइंग ऑन अ वेरी बिग लेवल. ओके, वी आर टॉकिंग अबाउट पब्लिक कंपनीज, ऑन टॉप ऑफ इट पब्लिक ऑफर, इतने पब्लिक मिलकर वो सब्सक्राइब करने वाले, और अगर कोई नहीं करेगा तो इतना सब एक बंदे को लेना है. सो दिस पर्सन हैज़ टू बी वेरी स्ट्रॉन्ग. ओके, सो फाइनेंशियली इट हैज़ टू बी स्ट्रॉन्ग, सेबी के साथ रजिस्टर करना पड़ता है. ओके, फिर उनके कुछ डिपॉजिट नॉर्म्स होते हैं, वो सब चीज़ें तो रहती है, बट ऑल दैट इज टेक्निकल स्टफ. अपना सिर्फ जो अकाउंटिंग एंगल है उसमें ये अंडर राइटर का काम क्या है, व्हाट इज द वर्क? एक, जो नहीं लेंगे वो शेयर्स लो, और दूसरा ऑब्वियसली मेरा कमीशन लेना है. ठीक है, सो दैट इज व्हाट वी हैव. फाइन, तो ये बेसिक हो गया. टू अवॉइड दिस मिनिमम सब्सक्रिप्शन का रिस्क, दे गेट इट अंडर रिटन. एंड बाय द वे, सेबी के गाइडलाइंस के हिसाब से यू शुड हैव अंडर, इट्स कंपल्सरी. एंड माई कंपनीज एक्ट गिव्स मी टू रेट्स ऑफ कमीशन फॉर अंडर राइटिंग. ओके, 2.5% maximum for debentures and maximum 5% of commission of your shares. ठीक है, अब जब आई एम सेइंग 2.5, आई एम सेइंग मैक्सिमम,
तो ऑब्वियसली इससे कम रेट्स होते हैं, बार्गेनिंग भी चलता है इसमें। अगर दो बड़े बड़े पार्टीज से बोलते हैं हम लोग करेंगे कम में, देखो अभी फॉर एग्जांपल रिलायंस जैसा कंपनी, रिलायंस जैसा कंपनी मेरे पास आता है कि अरे अंडर राइटिंग करना है, आई नो कि उनका शेयर 100% ओवर सब्सक्राइब होने वाला है, मिनिमम भूल जाओ इट इज़ गोइंग टू बी हेविली ओवर सब्सक्राइब, तो मुझे पता है रिस्क कितना नहीं है, तो ऑटोमेटिकली मेरा कमीशन कम होता है। यू गॉट इट? मैक्सिमम 5, सो यू विल सी हार्डली 1% पे काम करेंगे, 0.5 पे भी करने को रेडी है, बिकॉज उनको जो मिलेगा सीधा मिलने वाला है, दे नो दे डोंट हैव टू डू एनीथिंग, राइट और नो? सो दैट इज व्हाट यू हैव मैक्सिमम। बट देन द क्वेश्चन कम्स, ये कमीशन तो ठीक है बट इट इज ऑन व्हाट? इट इज ऑन द फिनिश वैल्यू? नो, इट इज ऑन योर इशू प्राइस। दिस कमीशन इज ऑलवेज ऑन द इशू प्राइस एंड इट्स वेरी सिंपल। फेस वैल्यू रहेगा 1 रुपी, 5 रुपी, 2 रुपी, 10 रुपी, और तुम इशू करोगे 800 पे। मैंने गारंटी किसका दिया? 1 रुपी का, 800 का, 800 जो मैं गारंटी दूंगा उसका ही पैसा लूंगा ना। इट विज ऑलवेज बी ऑन द इशू प्राइस अनलेस मेंशनड अदरवाइज। क्या बोला मैंने? ऑलवेज ऑन द इशू प्राइस अनलेस मेंशनड अदरवाइज। कभी कभी सम में बोल देते कि इट विल बी ऑन द फेस वैल्यू, तब तुमको फेस वैल्यू लेना, नहीं तो कभी कुछ नहीं बोला, तो ऑलवेज इशू प्राइस। एंड दैट मेक्स कंप्लीट सेंस। मैं जो प्रॉमिस करा उसके बेसिस पे लूंगा ना, ठीक है? समझा? दिस इज बेसिक, हु इज एन अंडर राइटर, वॉट ही डज एक्सेट्रा। अब छोटे छोटे टेक्निकल टर्म्स आई एम इंट्रोड्यूसिंग, ओके? यहाँ तक कोई डाउट है? पक्का? हाँ बोलो। नहीं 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 नहीं, ज़्यादा रेट नहीं चलता है, क्योंकि मेरा कंपनीज एक्ट 5% मैक्सिमम बोलता है, तो हम म्यूचुअली डिसाइड करके भी उसको नहीं एक्सीड कर सकते, नॉट पॉसिबल। ठीक है, डन विद इट। और ये मत भूलो, यू आर पेइंग 5% मैक्सिमम ऑन द एंटायर इशू, तो एंटायर इशू इज अ वेरी बिग अमाउंट, ओके? मेरा इशू का साइज रहेगा 1000 करोड़, राइट? 1000 करोड़ इंटू 5% देना उसको, वेरी बिग अमाउंट, ठीक है? तो इसलिए मैक्सिमम में ठीक है, और 1000 करोड़ में 5% देना है, और उसको लेना शायद कुछ भी नहीं पड़े इसमें, आई सेड कुछ भी लेना नहीं पड़े, बिकॉज ऑफ 100% सब्सक्रिप्शन बाय पब्लिक, ओवर सब्सक्रिप्शन हो गया, कुछ लेना नहीं है, तो ऑब्वियसली दिस विल बी लोअर साइड में, मैक्सिमम रेट है। फिक्स नहीं है, मैंने बोला मैक्सिमम है, ठीक है? कमीशन तो पूरा देना पड़ेगा तुमको, हाँ, तुमको एक शेयर भी नहीं लेना पड़ा बाद में, वो तो बाद में पता चलता है ना, दैट आई डोंट नो अभी से। सब तुमको कमीशन पूरा मिलेगा, ठीक है? वैसे अग्रीमेंट होता है उसी टाइम पे कमीशन फिक्स होता है। एक छोटा सा कंसेप्ट है, मैं तुमको एकदम, मैंने देखो इंश्योरेंस का वर्ड क्यों यूज़ किया था मैंने थोड़ी देर पहले, इंश्योरेंस इज नॉट रियली रिलेटिंग टू दिस बट द कंसेप्ट इज सेम। इंश्योरेंस में तुम प्रीमियम पे करते हो, तुम क्लेम लेने वाले हो इसलिए पे करते हो या तुम सेफ्टी के लिए करते हो? सेफ्टी के लिए। अगर तुम क्लेम नहीं लेते हो, नहीं कुछ होता, पूरे साल में फायर का इंश्योरेंस लिया, नहीं हुआ फायर, तो जाकर वापस पैसे मांग सकते, समझा मेरा पॉइंट? यू डोंट हैव एनीथिंग, दैट इज अ कवर यू आर टेकिंग, इट्स अ कवर, सिंपल वर्ड्स में, तो तुमको वो पूरा ही लेना है। एंड हो सकता है इंश्योरेंस कंपनी का इसमें फायदा है, ऑब्वियसली इंश्योरेंस कंपनी का फायदा रहेगा ना, 100 पीपल टेक इंश्योरेंस, तब जाके एक बंदे का कभी कुछ क्लेम लगता है, तभी तो दे कैन मेक प्रॉफिट, नहीं तो क्या 2000 के प्रीमियम 5 लाख का कवर दे दे, क्या मिलने वाला उनको? गॉट माई पॉइंट? दैट्स हाउ इट वर्क्स, एंड सेम थिंग अप्लाइज विद देम, ओके? सो इट्स जस्ट टेकिंग अ कवर फॉर योर सेल्फ, कुछ नहीं हुआ तो भी ये तो देना ही है, कन्फर्म, ठीक है? अब समझा क्लियरली अंडर राइटर्स कंसेप्ट, सिर्फ वॉट इज अंडर राइटिंग? तो सीनियर थ्योरी, जस्ट द फर्स्ट लाइन, थ्योरी इज नॉट सो इम्पॉर्टेंट इन दिस पर्टिकुलर चैप्टर, नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, बट कहाँ कहाँ पे जो नेसेसरी उतना देखेंगे हम लोग। लाइक द फर्स्ट लाइन इट सेल्फ, वॉट इज अंडर राइटिंग? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ अंडर राइटिंग मीन्स अंडरटेकिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी और गारंटिंग दैट शेयर्स और डिबेंचर्स ऑफर्ड बाय द पब्लिक बाय अ पब्लिक कंपनी टू द पब्लिक विल बी सब्सक्राइब फॉर। सिंपली स्पीकिंग दे विल सब्सक्राइब, पब्लिक विल सब्सक्राइब, नहीं तो I will subscribe. And again bold में दिया, देखो it's a contract of indemnity. Indemnity is nothing but like insurance का भी एक concept होता है ना, कि जो भी तुम्हारा loss है उसको indemnify करने का मेरा काम है, profit नहीं बनने वाला तुमको, सिर्फ तुम्हारा loss indemnify होगा, तो ये भी वैसे ही होता है। People will not subscribe, तो I am there, okay?
एंड लास्ट में देखो क्या बोला इन द सेम पैराग्राफ, इवन दो देर इज फुल सब्सक्रिप्शन नो लाइबिलिटी ऑन अंडर राइटर स्टिल द कमीशन विल हैव टू बी पेड ऑन द एंटायर अमाउंट. इसलिए मैंने बोला रेट कम ही लेते, मैक्सिमम रेट मेरा लॉ देता है. ठीक है, एंड इंपॉर्टेंट प्रोविजन नेक्स्ट पैराग्राफ में क्लियरली दिया है. कंपनीज एक्ट में मैक्सिमम कितना है, लिमिट्स द कमीशन एज फॉलोज. इश्यू ऑफ शेयर्स 5% ऑन इश्यू प्राइस एंड 2.5% ऑन डिबेंचर्स और लोअर रेट विल ऑल्सो बी फाइन. ठीक है, नाउ कैन आई गो फर्दर? ओके, जो भी इंपॉर्टेंट दिखता है वो लिख लेने का फटाफट. ठीक है, या फिर एटलीस्ट मार्क कर दो, ये सेम लिखा है नोट्स में, मार्क भी किया तो चलेगा. Now, this chapter has got two types of sums, only two types, okay? First type of sums is how to calculate the underwriter's liability, कितने shares उसको buy करने पड़ेंगे, और दूसरा type है accounting entries. आज हम लोग क्या करने वाले, calculation, और कल भी थोड़ा calculation और बाकी का accounting, ऐसे होगा वो. 3 days are enough for this chapter, बहुत बड़ा chapter नहीं है ये, and sums भी बहुत ज़्यादा नहीं है. सो नाउ आई एम गोइंग टू द स्पेशल टर्म्स, एक एक करके टर्म्स समझो. ठीक है, फर्स्ट टर्म जॉइंट अंडर राइटिंग. जॉइंट अंडर राइटिंग में जैसे मैंने अभी बोला द रिस्क इज वेरी हाई, तो एक अकेला बंदा इतना बड़ा रिस्क नहीं लेता है, तो नॉर्मली इट इज जॉइंट अंडर राइटिंग जहाँ पे मे बी टू और मोर पीपल और अंडर राइटर्स कम टूगेदर एंड दे गिव द अंडर राइटिंग कॉन्ट्रैक्ट, मतलब दे एक्सेप्ट द कॉन्ट्रैक्ट. अब क्योंकि तीन लोग आए, अपने एग्जाम्पल में तीन लोग आए, ठीक है, सबसे पहले तो डिसाइड करना पड़ेगा अंडर राइटिंग कैसे करना है. हो सकता है दे डिसाइड इक्वली, हो सकता है दे डिसाइड लेट्स टेक 40:40 and 20%, वो अपने कॉन्ट्रैक्ट है. ठीक है, सो जॉइंट अंडर राइटिंग व्हेन टू और मोर अंडर राइटर्स आर अपॉइंटेड फॉर द अंडर राइटिंग. ठीक है, सेकेंड क्या है, सब अंडर राइटिंग. जैसे नाम से ही बोला है सब, मतलब ए अंडर राइटर है मेन कंपनी एक्स लिमिटेड का, ए इज अंडर राइटर. ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ ए एंड एक्स है, बट ए को लगता है बहुत बड़ा रिस्क है, आई कॉन्ट डू इट, इसे 3% तो ले ही रहा हूँ मैं क्या करता हूँ, और एक अंडर राइटर अपने नीचे अपॉइंट करता हूँ बी को. राइट, बी का और एक्स का कुछ लेना देना है बी और एक्स ना, कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट ए से है, आप ए खुद को कैसे कवर करता है, मेरे को क्या करना है, अगर जो भी शेयर्स नहीं बाय होंगे ए विल बाय एंड फिर बाद में वो इससे भी रिकवर करेगा. ठीक है, सो इट्स लाइक व्हाट वी कॉल एज सब अंडरराइटिंग, हाँ उस टाइप का ही है, सीडेड करके इंश्योरेंस में होता है, करेक्ट है, बट अभी के लिए दिस इज लाइक हु सब अंडरराइटिंग में, हु इज द मेन ए एंड दिस इज अ सब अंडरराइटर. कुछ भी हुआ एक्स एंड ए के बीच में ही होगा, और ए और बी के बीच में अलग कॉन्ट्रैक्ट है. ठीक है, ये सिर्फ कंसेप्ट है तुमको, इसके ऊपर ना सम्स है ना कुछ है. ठीक है, और कभी सम आया भी तो मेरे को बी और ए का कुछ लेना देना ही नहीं है, आई हैव टू ओनली सी दीज टू. ओके, थर्ड पार्शियल अंडर राइटिंग. सो वी हैव गॉट अगेन टू थिंग्स नाउ, फुल अंडर राइटिंग एंड पार्शियल अंडर राइटिंग, ये दो कॉन्सेप्ट्स का भी, फुल एंड पार्शियल. ओके, सो लेट्स से फिर वापस वो एक्स लिमिटेड का एग्जाम्पल लेते. ओके, लेट्स टेक एक्स लिमिटेड, एक कंपनी है विच इज इशूइंग शेयर्स टू द पब्लिक. दे आर इशूइंग 4 लाख शेयर्स टू द पब्लिक एट वॉट एवर रेट, आई डोंट केयर. पॉइंट मेरा ये, दे आर इशूइंग 4 लाख एंड दे वॉन्ट टू गेट 80% अंडर रिटर्न, सो इट्स कॉल्ड पार्शल अंडर राइटिंग. 80% ही उनको अंडर राइटिंग करना है, दिस कॉल्ड पार्शल. अभी तुम सोचोगे इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, आई विल टेल यू. 4 lakh is the maximum shares in public that you're going to be issuing and 80% is your underwriting ratio. इसका मतलब maximum liability मेरा कितना आएगा as an underwriter? 80% of 4 lakh, 3 lakh 20. 3 lakh 20,000 से ज़्यादा I am not going to be taking anything. This is my maximum. This is called the gross liability. Maximum. But public ने जो है ना 3 lakh shares को subscribe किया. How many? 3 lakh. अब अगर 3 लाख शेयर्स को पब्लिक सब्सक्राइब करेगा तो देन आई हैव टू बाय हाउ मेनी शेयर्स? 20? गलत.
3 लाख शेयर्स अगर पब्लिक करेगा तो डोंट फॉरगेट वो 3 लाख शेयर्स में से मेरा शेयर सिर्फ 80% है, मैंने सिर्फ 80% अंडर राइटिंग किया है। तुम तो स्मार्ट हो, 80% के हिसाब से अंडर राइटिंग कॉन्ट्रैक्ट करते हो, बट शेयर्स पब्लिक का पूरा लेना है तुमको, रॉन्ग ना। यू विल गेट ओनली क्रेडिट फॉर 80%। सो इसका मतलब व्हाट विल यू गेट? 80%, 2,40,000। सिंपल वर्ड्स में तुम्हारा लाइबिलिटी विल बी 80,000 शेयर्स। भूल जाओ अभी पार्शियल अंडर राइटिंग। अगर ये फुल अंडर राइटिंग कॉन्ट्रैक्ट होता कि पूरा पब्लिक जो भी नहीं करेगा आई विल बाय, तो तुम कितना बाय करते? हाउ मच वाज़ ए मैक्सिमम लाइबिलिटी? 4 लाख था, करेक्ट ना? पब्लिक ने कितना सब्सक्राइब किया? 3 लाख सीधा, तो पूरा बाकी का मेरे ऊपर आ गया 1 लाख। इसका ही 80% ये, समझा मेरा पॉइंट? फुल अंडर राइटिंग इज वेयर द एंटायर थिंग, एंटायर थिंग मीन्स व्हाट? 100%। जो नहीं बाय किया वो मेरे को बाय करना है। और पार्शियल अंडर राइटिंग में क्या होता है ना, यू हैव टू टेक, ये भी 80% आएगा, ये भी 80%, तो ऑटोमेटिक ये भी 80 आएगा। यू कैन टेक दिस 80, 4 लाख का 100, इसका 80 लो और इसका पूरा लो, रॉन्ग। 80 80 एंड उसका ऑटोमेटिक आंसर विल बी 80%। 4 लाख, हाँ वैसा भी कर सकते हो, उसका 80% लो ना, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तुम बोल रहे हो ना इसका 80% लो, हाँ हाँ बिल्कुल चलेगा, नो प्रॉब्लम। बट वेन वी शो ना, वी हैव टू शो इट लाइक दिस, दैट्स थिंग। आंसर तो मुझे ऐसे पता होता है, बट आई हैव टू शो इट इन दिस मैनर। ओके, पार्शियल अंडर राइटिंग समझा, फुल अंडर राइटिंग समझा, क्लियर विद दिस? अब क्वेश्चन ये, कंपनी ने किया क्यों? वॉट डिड कंपनी गेट बाई डूइंग 80% अंडर राइटिंग? देखो, 3 लाख पब्लिक ने सब्सक्राइब कर दिया था, प्लस इसने कितना किया? 80,000 किया, करेक्ट और नो? सो टोटल मिला के कितना मिला तुमको? 3,80,000 मिल गया। मेरा मिनिमम सब्सक्रिप्शन 90% का होता है, 90% ऑफ 4 लाख, 360 था मेरा मिनिमम, 380 मिल गया तुमको, कमीशन भी बच गया। 100% पे पे करने की जरूरत नहीं ना कमीशन, यू विल पे ओनली ऑन 80%, तुम जितना तुमने अंडर राइट किया उतना। तो इफ आई एम वेरी कॉन्फिडेंट कि नहीं बाबा मेरे को कोई टेंशन नहीं, मेरे को बिंदास मिलने ही वाला पैसा, मेरे को डर नहीं कि पब्लिक विल नॉट सब्सक्राइब एंड ऑल दैट, तो तुम पार्शियल अंडर राइटिंग कर लो, करेक्ट? बट उसमें रिस्क है, देर इज अ रिस्क इन्वॉल्व, जैसे इंश्योरेंस में होता है, रिस्क है, नहीं लिया पॉलिसी ठीक है, रिस्क ले लेते, बट रिस्क तो है ना, तो जिसको नहीं लेने का पूरा ही लो, समझा? तो कॉन्ट्रैक्ट बेटर इज फुल ओनली, बट इन दिस केस अगर हमको बहुत ही ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस है आई वुड से, तो यू कैन टेक द रिस्क, बट वाई टू टेक द रिस्क? वी डोंट रिकमेंड दिस, वी गिव ऑलवेज फुल अंडर राइटिंग इज अ बेटर ऑप्शन, ठीक है? कितने कॉन्सेप्ट हो गए? 4, 1 जॉइंट, 2 or more, सब एक के नीचे एक, तीसरा पार्शियल ये वाला, एंड फुल अंडर राइटिंग, ठीक है? नेक्स्ट कंसेप्ट, मार्क्ड और फिर अनमार्क्ड एप्लीकेशंस। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय मार्क्ड एप्लीकेशंस एंड अनमार्क्ड? ओके, मैंने थोड़ी देर पहले तुमको बोला था, ये जो अंडरराइटर्स आर देयर नाउ, दीज अंडर राइटर्स आर नॉट ओनली डूइंग अंडर राइटिंग, आई टोली दैट, लाइक मर्चेंट बैंकर्स बोला था, तो ये लाइक ब्रोकिंग सर्विसेज भी करते हैं, ठीक है, ब्रोकर्स जैसे रहते हैं, तो इनके खुद के भी अपने काफ़ी कॉन्टैक्ट्स होते हैं। एंड व्हाट दे डू इज, अभी अगर मैंने कोई कंपनी को बोला है कि आई विल ना कवर योर एंटायर थिंग ना, बेसिकली आई एम अंडर राइटिंग योर इशू, तो उस केस में व्हाट आई डू, जो भी एप्लीकेशंस आईपीओ के रहते हैं ना, जब भी आईपीओ के लिए शेयर्स आते हैं, तो यू हैव दिस बिग एप्लीकेशन, सब अप्लाई करना पड़ता है शेयर्स के लिए, फॉर्म भरना पड़ता है, ओके पूरा, तो वो फॉर्म के ऊपर मैं मेरा स्टैम्प कर देता हूँ, कंपनी के लैक्स ऑफ फॉर्म्स विल बी पब्लिश्ड, ओके, उसमें से कुछ में मैं मेरा स्टैम्प कर देता हूँ कि जो मैं मेरे चैनल से आई कैन सेल दोज एप्लीकेशंस टू इन्वेस्टर्स, ठीक है, तो उसका क्रेडिट मुझे पूरा दो ना तुम, क्योंकि मेरे कॉन्टैक्ट से आए हुए बंदे, ठीक है ना? तो वो जो रहता है उसको मार्क्ड एप्लीकेशन है, मार्क्ड विद द स्टैम्प ऑफ द अंडरराइटर, गॉट माय पॉइंट? व्हाट इज दिस फॉर, सो दैट अंडरराइटर का जब लायबिलिटी निकलेगा वो बोलेगा टोटल, अपना वही एग्जांपल लेते, 4 लाख
एप्लीकेशन मतलब शेयर्स वर इशूड या एप्लीकेशन वॉज गिवन, उसमें से आई विल से माइनस, माइनस वॉट, मेरे मार्क्ड एप्लीकेशंस, क्योंकि वो मेरे नाम से आए हुए हैं, स्टैम्प पे तुम्हारे पास, वो फॉर्म के ऊपर, वो फॉर्म नंबर पे मेरा स्टैम्प है, ये वाले जितने भी शेयर्स है पूरा क्रेडिट मुझे दो क्योंकि मेरे नाम से आए हुए लोग हैं, ठीक है, दैट इज कॉल्ड मार्क्ड एप्लीकेशंस। और जिसपे स्टैम्प नहीं होता है दैट इज कॉल्ड अनमार्क्ड। मार्क्ड अनमार्क्ड का तभी इंपॉर्टेंस आता है जब यू हैव जॉइंट अंडर राइटिंग, 1, 2, 3, 4 ऑफ अस आर डूइंग जॉइंट। अगर आई एम द सोल अंडर राइटर, जॉइंट का और एक क्या कंसेप्ट है, सोल, अकेले, आई एम ओनली डूइंग अंडर राइटिंग, फिर मार्क्ड मेरे नाम से आए या अनमार्क्ड आए, सब मेरे ही नाम से, क्योंकि मेरे ही लाइबिलिटी में से कम होगा वो। अंडर राइटर क्या प्रॉमिस करता है, जो पब्लिक नहीं बाय करेगा वो मैं बाय करूँगा, करेक्ट। तो अगर सोल अंडर राइटर है, इंडिविजुअल अंडर राइटर, एंड लाइक माई एग्जाम्पल में 4 लाख शेयर्स वो इशू टू पब्लिक, मार्क्ड उसमें से 20,000 एप्लीकेशंस मार्क्ड फॉर्म में आए, ठीक है, वो भी क्रेडिट मुझे ही मिलेगा। जो अनमार्क्ड आए से 3 लाख, वो भी मुझे ही मिलेगा। तो इसके लिए जब तुम अकेले अंडर राइटिंग करते हो ना, मार्क्ड अनमार्क्ड का कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं बचता है। बट जब जॉइंट अंडर राइटर्स है, बाबा ए एंड बी दो लोग हैं जिसने अंडर राइटिंग किया है, तो किसके नाम से मार्क्ड है, इसका ए का स्टैम्प है उसमें, बी का स्टैम्प है। तो अगर ए का स्टैम्प है तो वट विल हैपन, ए को उसका पूरा क्रेडिट मिलेगा और बी का स्टैम्प है तो उसको पूरा क्रेडिट मिलेगा। समझा मेरा पॉइंट? सो मार्क्ड नहीं समझा, तो फिर जो मार्क्ड है ना उसमें तुमको क्या देखना है, स्टैम्प। आई मीन हमको प्रैक्टिकली वो अलग चीज़ है, यहाँ पे सब में दिया रहता है इतने मार्क्ड है, इतने अनमार्क्ड है, फाइन आई नो इट, बट द पॉइंट इज यू हैव टू सी दैट। एंड जॉइंट अंडर राइटिंग में डेफिनेटली, अब ये 4 लाख के इशू में समझ लो इक्वली दोनों ने राइट किया था, तो इक्वल दोनों का लाइबिलिटी आता है, ग्रॉस लाइबिलिटी, वी कॉल इट जी एल, ग्रॉस लाइबिलिटी। मार्क्ड में इसके 20,000 आए थे और इसके 30,000 आए थे, तो बट ऑफकोर्स इसका लाइबिलिटी और कम होना चाहिए ना, इसके नाम से ज़्यादा लोग आए मेरे पास, है ना। फिर अनमार्क्ड आए, अनमार्क्ड वी हैव गॉट से 3 लाख, अनमार्क्ड 3 लाख विल बी शेयर इक्वली, वाई इट विल बी शेयर इक्वली, बिकॉज जी एल के रेशियो में अनमार्क पे सबका इक्वल हक है, मार्क्ड पे तुम्हारा है अग्रीड, बट अनमार्क पे सबका, आई वॉन्ट से इक्वल, डिपेंड्स ऑन योर रेशियो। तो यहाँ पे अपने एग्जाम्पल में इट इज इक्वल, सो फिर 3 लाख मिला था ना, तो 1,50,000 इसको दो, 1,50,000 इसको दो, एंड देयरफॉर आई विल गेट माई लाइबिलिटी 180,000 इसको और इसका कितना है 20,000 इसको। इसका काम आना चाहिए ना, उसका ज़्यादा आए थे मार्क्ड लोग। तो इसके लिए जब इट इज जॉइंट अंडर राइटिंग, मार्क्ड अनमार्क्ड का डिफरेंस इज इंपॉर्टेंट, सिंगल अंडर राइटर को कोई फर्क नहीं पड़ता, मार्क्ड और अनमार्क्ड तो सब मेरे ही है, समझ गए, मार्क्ड अनमार्क्ड। और एक और कंसेप्ट है फर्म अंडर राइटिंग, लेकिन वो अभी नहीं, थोड़ी देर के बाद, ठीक है। ये सारे एक बार टर्म्स वापस देख लो, बेसिक थ्योरी, फर्म अंडर राइटिंग आई हैव नॉट डन, वी विल डू इट लिटिल लेटर। थ्योरी क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आता है, ओके। थ्योरी के लिए मैं क्या बोलती हूँ, जितना पीएम में थ्योरी है ना उतना थ्योरी कर लेते जाओ, बैलेंस इट आउट, बिल्कुल भी इग्नोर करना डजन मेक सेंस, और पूरा थ्योरी करना ऑल्सो डज नॉट रिक्वायर्ड। कंसेप्ट मालूम रहा और कभी आया क्वेश्चन, आई कैन राइट इट इन माई ओन वर्ड्स, पर जितना पीएम में थ्योरी होता है, ज़्यादा नहीं होता है, 2-3 क्वेश्चन उतना कर लेने का, ओके। हाँ, कमीशन इज ऑलवेज ऑन ग्रॉस लाइबिलिटी, ग्रॉस लाइबिलिटी ये नंबर ऑफ शेयर्स है इनटू इशू प्राइस, दैट इज द अमाउंट आई हैव प्रोमिस्ड, उसके ऊपर ही कमीशन आएगा। मैंने तुमको क्या बोला थोड़ी देर पहले, तुमने जितना प्रोमिस किया उसके ऊपर, तुमको कितना लेना पड़ा वो तुम्हारे हाथ में नहीं था, बट यू प्रोमिस्ड फुल अमाउंट, तुमको कमीशन पूरे पे ही मिलेगा, ओके। पार्शियल अंडर राइटिंग में पार्शियल पे मिलेगा, तुमने जितना प्रोमिस किया उसके ऊपर मिलेगा, इट्स वेरी सिंपल, ठीक है।
समझे अपने कंसेप्ट अंडर राइटिंग के. अब छोड़ो और एक ईजी क्वेश्चन करते हैं, हाउ टू कैलकुलेट अंडर राइटर्स लाइबिलिटी. बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, वी हैव गॉट अराउंड 12 क्वेश्चन ऑन कैलकुलेटिंग लाइबिलिटी. और ये जो भी है ना क्वेश्चन ऑन कैलकुलेटिंग लाइबिलिटी, ये भी एग्जाम में आता है, अकाउंटिंग भी एग्जाम में आता है. फर्स्ट टाइप में ओनली कैलकुलेशन है, सेकेंड टाइप में कैलकुलेशन प्लस अकाउंटिंग. ठीक है, अकाउंटिंग यू कैन डू डायरेक्टली अनलेस यू कैलकुलेट द लाइबिलिटी. सो ऑब्वियसली फर्स्ट टाइप इज द बेस फॉर माई सेकेंड टाइप ऑल्सो. तो चलो लेट्स स्टार्ट विथ अ सिंपल क्वेश्चन, प्रॉब्लम नंबर 2. ठीक है, N Limited incorporated on 31st Jan issued a prospectus inviting applications for 20,000 equity shares of 10 each. The whole issue was fully underwritten by whom? A, B and C. तो मेरे एक सेंटेंस में दो चीजें समझ के आई, कौन सी दो? Fully underwritten and दूसरा joint underwriters, है ना? Then applications were received for 16,000 shares, out of which marked shares were so much. Marked का एक बार total लो, 8,000 plus 2850 plus 4150, 15,000. और total कितना बोला है? 16 में से 15 तो marked है, इसका मतलब 1,000 unmarked है. Find the liability of the individual underwriters. अब एक सेकेंड के लिए सिर्फ इधर देखो, दिस वॉट आई एम गोइंग टू शो यू इज योर सी यू पॉइंट. ओके, ये सी यू पॉइंट आई कीप गिविंग यू वेर एवर आई नीड. ओके, थ्रू आउट योर सिलेबस. सी यू का फुल फॉर्म है कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग. कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग मीन्स वॉट? दिस इज नॉट अ पार्ट ऑफ माई आंसर, दिस इज फॉर मी टू अंडरस्टैंड माई कंसेप्ट. ओके, ये छोटे छोटे पॉइंट्स हम लोग कॉर्नर में लिखते रहते ना, तो जब आई एम लर्निंग तो आई नो अरे इसको ऐसे किया था, इसको ऐसे करना है, दैट जस्ट गिव्स मी मोर अंडरस्टैंडिंग. ओके, तो ये सी यू पॉइंट मैं हर सम में करती हूँ. ये क्या रहता है सी यू पॉइंट? सिंपली आई फर्स्ट शो हाउ मच टोटल शेयर्स आर इशूड टू पब्लिक. कितने टोटल इशू है? 20,000 शेयर्स आर इशूड. इसमें से तीन चीजें हो रही है. वन, मार्क्ड एप्लीकेशंस. मार्क्ड का भी टोटल लिया तुमने 15,000. फिर आता है अनमार्क्ड. अनमार्क्ड कितने? 1,000, क्योंकि आई नो टोटल 16 में से 15 तो मार्क्ड है. तो इसका मतलब मुझे ऑलरेडी पता है मेरा अंडरराइटर्स लायबिलिटी. यूएल इज माय अंडरराइटर्स लायबिलिटी. 20 में से 16 तो पब्लिक ने बाय कर लिया, कुछ भी हो मार्क्ड या अनमार्क्ड. आई नो कितना अभी अंडरराइटर्स का लायबिलिटी है, 4,000 कन्फर्म. माई आंसर आई नो फ्रॉम द बिगिनिंग. 4,000 शेयर्स ही लेने इनको. बट मेरा प्रॉब्लम क्या है? 4,000 में से ए को कितना लेना है, बी को कितना लेना है, सी को कितना लेना है, उसके लिए मैं वर्किंग करता हूँ. बट 4,000 मेरा आंसर मुझे पहले से बताओ. सिंपल ना, जो पब्लिक बाय करेगा उसको छोड़ के मेरे को बाय करना है. गॉट माई पॉइंट? सो ऑलवेज दिस यू शुड डू बिफोर ओनली. 20 में से इतना इतना गया, 4,000 बस, ए का कितना, बी का कितना, सी का कितना, आई डोंट नो दैट, उसके लिए मैं स्टेटमेंट बनाता हूँ. ओके, शो द सी यू पॉइंट. दिस साइन विच आई डू इज बैलेंसिंग फिगर. हाँ, बैलेंसिंग फिगर.
ओके राइट डाउन स्टेटमेंट शोइंग अंडरराइटर्स लायबिलिटी. स्टेटमेंट शोइंग अंडरराइटर्स लायबिलिटी. नाउ हाउ मेनी अंडरराइटर्स आर देयर इन द सम? थ्री अंडरराइटर्स. ओके ऑलवेज अपना एक ही स्टैंडर्ड फॉर्मेट है. पर्टिकुलर्स जितने अंडरराइटर्स वो प्लस एक टोटल का कॉलम. सो पर्टिकुलर्स ए बी सी टोटल. ज्यादा बड़ा सम नहीं है, अबाउट 5-6 लाइंस आर इनफ. हाँ मार्क्ड एप्लीकेशन मतलब अपने नाम से जो आए ना अपने स्टैम्प्ड वाले एप्लीकेशंस पे, तो उतने मुझे कम लेने पड़ेंगे. हाँ अंडरराइटर्स जो थोड़ा बहुत ब्रोकरिंग करते हैं या फिर उनके चैनल्स के थ्रू सेल करते हैं. मैंने क्या बोला थोड़ी देर पहले, HDFC कोटक आल्सो इनटू अंडरराइटिंग बोला था. अब कोटक बैंक भी है, कोटक इज इनटू सिक्योरिटीज आल्सो, तो अपने वो सब उनको बोलेंगे ना कि लो लो शेयर्स. तो आई एम यूजिंग माई गुडविल इन अदर प्लेसेस एंड आई एम सेलिंग योर शेयर्स. उसका क्रेडिट मुझे पूरा मिलता है. अलग कुछ नहीं मिलता है, मेरा लायबिलिटी कम होता है. मतलब अब मेरे को ही मिला ना वो चीज़. ओके अलग क्या चाहिए, कमीशन पूरे पे मिल गया ना तुमको फिर. चलो सो सबसे पहले राइट डाउन ग्रॉस लायबिलिटी. ग्रॉस लायबिलिटी मींस द टोटल शेयर्स दैट यू माइट हैव टू टेक अप इफ नोबडी टेक्स अप एनीथिंग. दिया है सब में 10, 6 and 4. टोटल 20,000 इज द मैक्सिमम अमाउंट दैट यू हैव प्रोमिस्ड. सबसे पहले लेस करने का मार्क्ड एप्लीकेशन. ओके मार्क्ड, मार्क्ड क्या, पूरा अपना ही है, 100% बिलोंगिंग टू मी. मार्क्ड एप्लीकेशंस तीनों के नाम से दिए हुए, एट 2850 4150. टोटल 15,000. ठीक है. अब यहां पे वी हैव गॉट टू वेज ऑफ डूइंग दिस. ओके मेरी बात ध्यान से सुना, मैं तुमको दोनों वेज दिखाने वाली हूं. ठीक है. एक ऑप्शन होता है, ओके डोंट राइट जस्ट कॉन्सेंट्रेट. एक ऑप्शन होता है यहां से नेट फिगर निकाल लेने का, लाइक 2000 यहां पे कितना है 3150 और 150 नेगेटिव, ऐसा करके 5000 ये आ गया. ये नेगेटिव जब आ जाता है, जीरो आ जाता है यहाँ पे कोई फिगर, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ. फॉर एग्जांपल सी का 4000 का लायबिलिटी था शेयर्स बाय करने का, लेकिन उसके ही मार्क्ड एप्लीकेशंस में 4150 आ गया, तो उसके स्टैम्प पे तो और ही ला गए, तो उसका लायबिलिटी तो कुछ नहीं रहेगा फॉर श्योर. तो जो अनमार्क्ड अभी लेस करने ना इसमें से, लेस वॉट अनमार्क्ड. अनमार्क्ड क्यों, मार्क्ड तो अपना अपना है TTMM टाइप्स, अनमार्क्ड अपने सबका है राइट, क्योंकि वो सबका इक्वल तो नहीं बोलेंगे बट हर एक को अपना, एवरी वन इज गोइंग टू हैव अ राइट इन दैट. ओके व्हाट राइट विल दे हैव इन अनमार्क्ड, व्हाट राइट, इन विच रेशियो दे विल हैव द राइट. GL का रेशो मतलब 10:6:4, 5:3:2 पक्का. अब वेन आई थिंक कि 5:3:2 देना है, आई रियलाइज इसको देने का तो कोई फायदा नहीं है, इसको वैसे भी लायबिलिटी कुछ नहीं है, तो इसको और देने का क्रेडिट क्या मतलब है. तो हम क्या करते, वी गिव 5:3:2 नॉट टू दिस गाय, वी गिव ओनली 5:3 को, इन दोनों को. क्यों इन दोनों को, बिकॉज इसका लायबिलिटी एनी वे जीरो आ गया, इनफैक्ट नेगेटिव आ गया, समझा मेरा पॉइंट. तो वॉट आई डू, कितना था तुम्हारा अनमार्क्ड, सी यू पॉइंट में देखो 1000, 5:3 के रेशो में इन दोनों को देने का. ठीक है, इसको देने की जरूरत नहीं, क्यों, नेगेटिव है, अगर ये जीरो भी होता तो भी नहीं देता. क्यू? क्योंकि सरप्लस है, सरप्लस है उसके पास ऑलरेडी. अब ये 1000 को स्प्लिट करो 5:3 के रेशो में एंड 375, समझा. तो ये माइनस करने का फिर, ठीक है, 2000 माइनस दिस कितना आएगा,
1375 और ये 2775 और ये नेगेटिव है अभी भी, 150। एंड इन तीनों का अगर तुम टोटल लोगे तो यू गेट 4000। अब क्या होता है, रिमेंबर योर जॉइंट अंडर राइटर, अगर मेरा नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब मेरा लाइबिलिटी नहीं आ रहा है, तो मैं अपने दोस्तों को पास कर देता हूँ, करेक्ट और नो? ये जो सरप्लस है वी विल ट्रांसफर टू दीज टू पीपल, अगेन इन विच रेशियो, 5:3 के रेशियो में, बिकॉज एनी वेज मेरे को तो कुछ नहीं, मेरा तो जीरो ही है ना, तो दिस सरप्लस विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड टू दीज पीपल। 5:3 में कितना आ रहा है, तो 93.75 ना, तो 94 ले दे और 56, क्या है ये, इट इज इसका सरप्लस ट्रांसफर टू दीज गाइस, इनका लाइबिलिटी कम कर दो फिर, समझा? तो ये जो आंसर आएगा दिस विल बी योर फाइनल अंडर राइटर्स लाइबिलिटी। ये जो अभी हमने किया इसका आंसर बोलो कितना आ रहा है फाइनल, 1281 2719, इसका जीरो है और ये 4000, ये 4000 मैच्ड विद दिस 4000, मेरे को पता था 4000 है, इतना क्या करना पड़ा, आई नो दिस बट आई न्यू ओनली दिस, ये नहीं पता था। ये बात समझा? अब मेरी बात और ध्यान से सुना, अभी यही वे आई कैन डू इन अनदर वे, अनदर वे आई एम डूइंग दिस साइड, ओके, वो 10,000 6,000 4,000 में कोई प्रॉब्लम नहीं है, माइनस भी करना है मार्क्ड 8 2850 4150, नो प्रॉब्लम, ठीक है। नाउ व्हाट आई एम डूइंग इज, अनमार्क देने के टाइम पे मैं नहीं सोचती इसका जीरो इसका नेगेटिव, छोड़ो ना क्या फर्क पड़ता है, ठीक है, 5:3:2 में दे देने का सबको, 1000 था ना वो, तो 5:3:2 के रेशो में 500 300 एंड 200, तो नाउ व्हाट आंसर आई विल गेट, आई विल बी गेटिंग हियर 1500 3150, दिस विल बी 2 एंड दिस विल बी 350 ना, हाँ -350। अब क्या करने का, विदाउट थिंकिंग कि इसका है पॉजिटिव है नेगेटिव है, अब 350 को डिवाइड करेंगे, 350 को 5:3 के रेशो में करो, 219 131। अब देखो फाइनल आंसर सेम ही आया ना, गॉट इट? तो स्टूडेंट्स को आई शो बोथ द वे राइट, बट देन क्या होता है स्टूडेंट्स को कौन सा अच्छा लगता है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को ये अच्छा लगता है, क्यों अच्छा लगता है, उनको सोचना नहीं पड़ता ना, कर दे जब नेगेटिव आए तो सोचेंगे राइट, यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा स्मार्ट वर्किंग करते बट इसमें एक स्टेप बढ़ जाते हैं, ठीक है, सो इट्स अप टू यू, फाइनल आंसर सेम मैथमेटिकली जाने वाला है, ओके, सो कभी कभी कोई सम से हम ऐसा करेंगे, कोई कोई हम ऐसा करेंगे, नॉट अ प्रॉब्लम, बट अंडरस्टैंड इट्स मैथमेटिकल, ठीक है, एंड ऑफ द डे जो भी नेगेटिव है इनको ही डिवाइड करना है 5:3 में ही, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो 150 डिवाइड करो 350 करो, एंड में सब उनको ही जाना है, इज दैट क्लियर? यस, तो ये सम में इसी से करते हैं राइट, अगले कोई सम्स में ऐसे करेंगे जैसे यू फाइंड इट कम्फर्टेबल। और ये जो है ना इधर ये लोग यहाँ पे वाई टू जीरो, नॉट रिक्वायर्ड टू गिव अनमार्क्ड एज सरप्लस सरप्लस
डन. नाउ प्रॉब्लम 3. X issued 10,000 equity shares of 10 each. The issue was underwritten as follows: A, B, and C 30, 30, and 20%. However, company received applications for 8,000 shares only. Determine the liability of the respective underwriters. क्या अलग है सब में? क्या है? Very good. It is partial underwriting क्योंकि 30, 30 और 20. 80% ही अंडर रिटन है ना. पक्का ना? श्योर. तो इसका मतलब जो 10,000 इक्विटी शेयर्स वी हैव दे हैव इश्यू टू पब्लिक, उसमें से हमने अंडर राइटिंग किया है सिर्फ 8,000 शेयर्स का. एम आई राइट? और पब्लिक ने कितना सब्सक्राइब किया? 8,000 को ही. तो मतलब मेरा लाइबिलिटी जीरो ना? ना, क्योंकि वो 8,000 मेरा टोटल लाइबिलिटी है और ये 8,000 मुझे पूरा नहीं मिलेगा. 80% का ही क्रेडिट मिलेगा, तो रिमेनिंग 1600 का कुछ आएगा अपना. क्या बोला तुमने? 1600 ना? कुछ बोला ही नहीं. ठीक है. सो वी हैव व्हाट? नहीं समझा? समझा ना? पक्का ना? ठीक है. सो लाइक आई सेड, बट वी हैव टू शो इट प्रॉपरली. अब मुझे मालूम है आंसर दे से, बट आई हैव टू शो इट प्रॉपरली. ओके, सेम स्टेटमेंट शोइंग अंडर राइटर्स लाइबिलिटी. फॉर योर अंडरस्टैंडिंग उधर लिख दो पार्शियल अंडर राइटिंग. पार्शियल अंडर राइटिंग. चलो सबसे पहले तो बोलो ग्रॉस लायबिलिटी में क्या लिखो अभी? 30, 30, 20% ऑफ 10,000. ठीक है. सो ग्रॉस लायबिलिटी एबीसी है ना नाम? सो वी हैव 3,000, 3,000, 2,000 and 8,000. क्या है ये अपना? 8,000 पार्शियल अंडरराइटिंग. अभी इसको मार्क्ड मैंने सीयू पॉइंट ये सब में किया ही नहीं. क्यों नहीं किया? जरूरत ही नहीं थी. एक ही तो दिया था चीज. ठीक है. सेकंड में क्या बोला है? वो मार्क्ड है अनमार्क्ड है? कुछ बोला है? कुछ भी नहीं बोला है. सो मतलब दे आर कन्फर्म अनमार्क्ड. मार्क्ड बोलना पड़ेगा तुमको कि ए का कितना, बी का कितना, सी का, मतलब वो अनमार्क्ड ही रहेंगे. सो लेस सीधा अनमार्क्ड एप्लीकेशंस. बट कितने? पूरा 8,000 नहीं, क्योंकि तुमने 80% अंडर राइटिंग किया, तुमको 80% का ही बेनिफिट मिलेगा. ठीक है. सो 80% ऑफ 8,000 दैट इज 6,400 इन द रेशियो ऑफ 3:3:2. ले लो 6,400 3:3:2. And that's it, underwriter's liability. सब 2 मार्क, 4 मार्क, 5 मार्क इस टाइप के सम्स है ये पूरे जो भी है ना अपने पास. एक दो क्वेश्चंस 8 मार्क्स के, वो तुमको बताऊंगी. I hope this is clear. Are you sure? अब मेरी बात ध्यान से सुनना. 1600 आंसर मुझे पहले से पता था. 10,000 पब्लिक को दिया, 8,000 पीपल सब्सक्राइब, तो 2,000 लाइबिलिटी बनता है. लेकिन 2,000 में से इन्होंने 80% ही अंडर राइट किया था, सो दे हैव टू टेक 1600. एनी वेज आई नो, अभी मेरे को इंडिविजुअल भी मालूम है. ठीक है. डन. नेक्स्ट.
ओके ठीक है. प्रॉब्लम नंबर वन. एसबी कंपनी वॉज फॉर्म विद अ कैपिटल ऑफ ₹1,00,000 इन ₹10 पर शेयर, द होल अमाउंट बीइंग इश्यूड टू पब्लिक. अंडरराइटिंग ऑफ दीज शेयर्स वॉज एज फॉलोज. सिक्स अंडरराइटर्स आई कैन सी MNPOQR, और इन छह का टोटल देखो कितना अंडरराइटिंग. ₹10,000 है और शेयर्स कितने इशू है पब्लिक को? 10,000. उन्होंने क्या बोला? ₹1,00,000 है ना, ऑफ 10 ईच, मतलब 10,000 शेयर्स ऑफ 10 ईच. सिंपल वर्ड्स में इट इज अगेन अ फुल अंडर राइटिंग. तो इधर देखो मेरा सी यू पॉइंट, कितने शेयर्स आई इशूड? 10,000. ठीक है, 10,000 शेयर्स में से All the marked application forms will go to relief in the underwriters whose name they bear. वैसे भी marked उनके नाम से जाते हैं. The application forms marked by the underwriters were as follows. Marked ये है, marked का total लो 6,000. Okay. आगे बोला है applications for 2,000 shares were received on forms which were not marked. तो सीधा 2,000 is unmarked. Am I right? तो underwriters liability is how much? 10 में से 8,500 गया, 1,500. आई नो इट, बट ओनली आई नीड टू गेट इट इंडिविजुअली फॉर दो 6 अंडरराइटर्स. ठीक है, तो सी पॉइंट लिखा. और दूसरा पॉइंट क्या करना है? स्टेटमेंट. स्टेटमेंट आई एम डूइंग योर, बट हो सके वो इंडिपेंडेंटली ही करो. सी पॉइंट लिखे हो लेकिन.
समथिंग इज रॉन्ग, कुछ तो गड़बड़ की है. वन सिली मिस्टेक, अननेसेसरी प्रॉब्लम्स हो जाते हैं आगे, ठीक है. बट यस, अगर मुझे पता है मेरा फाइनल आंसर 1500 ही है तो आई कम टू नो कुछ तो गड़बड़ की है ऑन द वे. एक और चीज़, ये सब में क्या था, एक छोटा सा ट्रैप था. आई होप यू वर नॉट कॉट इन दैट ट्रैप. क्या था ट्रैप? वो सीक्वेंस है ना, ऊपर दिया था एम एन पी और नीचे देने के टाइम पे एम एन ओ. अपने को लगता सब अपने हिसाब से रहता है, हम लोग डायरेक्ट ले लेते, राइट? तो बी केयरफुल ओवर देयर. और सरप्लस, फिर तीन का सरप्लस आ रहा है ना, 1 2 3, तुम टोटल लेके उसको डिवाइड कर दो बाकी दोनों को. जिसको जीरो उसको मत दो, नहीं तो उसको फालतू में नेगेटिव करने का काम. कुछ भी कंफ्यूजन है तो आज का यस द बॉय हर, कुछ गड़बड़ है या सिली मिस्टेक कर दिया. हाँ तो भी चलेगा, बट यहाँ पे क्या होगा ना, अगर तुम वो डायरेक्ट करने को जाओगे ना तो ऑलरेडी नेगेटिव फिगर्स हैं और फालतू के और नेगेटिव फिगर्स करोगे, यू नो दैट्स द पॉइंट. हाँ बट फाइनल आंसर सेम ही आना चाहिए, थोड़ा वर्किंग कम ज़्यादा होता है इन दिस, बट वो सम टू सम डिपेंड करता है. ओके सो इट्स प्योरली हाउ यू टेक इट. ठीक है, हो गया अभी. बट वन सीरी मिस्टेक एक फिगर में भी किया तो एंड तक फिर वो फालतू में कन्फ्यूजन होता है. ठीक है, नाउ प्रॉब्लम नंबर 4 इज योर होमवर्क. जी, सी प्रॉब्लम 4 में क्या दिया है. पब्लिक कंपनी विद कैपिटल ऑफ ₹10 लाख डिवाइडेड इनटू शेयर्स ऑफ 10 ईच. इसका मतलब 1 लाख शेयर्स आर इशूड इन द मार्केट. द होल इशू इज अंडर रिटन एज फॉलोज.
पी क्यू एस टी एम एन बी, अगेन 6 लोग हैं, 6 लोगों का टोटल कितना है वो? फर्स्ट टेबल के कौन से फिगर्स है? ग्रॉस लाइबिलिटी, करेक्ट, कितना है? 1 लाख है, फुल अंडर रिटन, वैसे बोला भी है सब में, लेकिन फिर भी अपना टोटल देख लेने का. ऑल मार्क्ड फॉर्म्स विल गो इन रिलीफ ऑफ द लाइबिलिटी ऑफ द अंडर राइटर हुज नेम दे बेयर. ठीक है, द एप्लीकेशन रिसीव्ड ऑन फॉर्म्स मार्क्ड वर एज फॉलोज. तो मार्क्ड एप्लीकेशन कितने टोटल देख लो? 74, और एप्लीकेशन फॉर 20,000 और अनमार्क्ड, सीधा सीधा दिया हुआ है ना, 94, मतलब टोटल आया पब्लिक से 1 लाख में से 94 गया, 6,000 अपना अंडर राइटर्स का लाइबिलिटी कन्फर्म है. लेकिन कैलकुलेट द लाइबिलिटी ऑफ इंडिविजुअल अंडर राइटर, यहाँ तक एकदम ठीक है सब. आगे क्या दिया देखो, इन टर्म्स ऑफ द अंडर राइटिंग अग्रीमेंट द रेलिवेंट प्रपोर्शन इज टू बी असर्टन नॉट इन टर्म्स ऑफ ओरिजिनल लाइबिलिटी बट आफ्टर गिविंग क्रेडिट फॉर मार्क्ड. मीन्स वॉट दे वॉन्ट टू डू, वो जो रेशियो हम लोग बोलते हैं ना ऑल द टाइम, हम लोग ग्रॉस लाइबिलिटी के रेशियो में लेते हैं और हमेशा जीएल के रेशियो में लेंगे, बट ये सब में स्पेसिफिकली बोला है कि इट विल बी इन द रेशियो ऑफ नॉट ओरिजिनल बट आफ्टर गिविंग क्रेडिट फॉर मार्क्ड. मतलब कौन सा स्टेप? सेकेंड या थर्ड स्टेप रादर, जीएल माइनस मार्क्ड जो फिगर आएगा वो रेशियो में तुमको करना आएगा. समझ में आया? वही रेशियो होगा फॉर सरप्लस डिस्ट्रीब्यूशन, वही रेशियो होगा फॉर योर अनमार्क्ड, सब एक ही रेशियो पे चलेगा. गॉट माय पॉइंट? सो हार्डली कितना, एक 6 मिनट्स ले लो एग्जाम के लिए. नॉर्मली हर सम जो होमवर्क के लिए आई विल गिव यू द टाइम, ओके, सो दैट एग्जाम में क्या होता है ना, वी गो विद द कंसेप्ट ऑफ सी ए एस, एक याद रखने का, कोई भी जब भी वी लर्न वी गो विद द कंसेप्ट ऑफ सी ए एस. वॉट इज सी ए एस? आई बिलीव इन दिस कंसेप्ट बिग टाइम. पहले कंसेप्ट, कंसेप्ट को समझो प्रॉपरली, फिर ट्राई टू गेट द सम एक्यूरेटली, एक्यूरेसी पे फोकस, एंड थर्ड देन फोकस ऑन योर स्पीड. गॉट माई पॉइंट? अगर तुम सी एस से जाओगे तो डेफिनेटली यू विल बी गोइंग गुड. एग्जाम में प्रॉब्लम क्या आता है, एक तो कंसेप्ट आधे समझते हैं, एक्यूरेसी फिर सिली मिस्टेक्स करते रहते, और स्पीड पेपर कभी खत्म ही नहीं होता है. करेक्ट? हर इसमें आई कांट फोकस ऑन स्पीड इन द बिगिनिंग, राइट? आई हैव टू गो इन दिस ऑर्डर, कंसेप्ट, एक्यूरेसी एंड स्पीड. इससे जब तुम चलोगे ना, कभी तुमको प्रॉब्लम नहीं आएगा, कांट कंप्लीट द पेपर, मेरे को समझा नहीं, क्वेश्चन ही नहीं, सब बाउंस गया इधर से उधर. आई मीन कम ऑन, पहले कंसेप्ट समझो. ठीक है, अभी भी अपना फोकस स्पीड पे नहीं था, डिड यू ऑब्जर्व? कंसेप्ट ही समझो अभी तक, वी जस्ट ट्राइंग टू गेट इट करेक्ट. बट जब अभी तुम होमवर्क करोगे, प्रैक्टिस करोगे, तो यू हैव टू फोकस ऑन योर स्पीड ऑल्सो. एक सिंपल रूल रखने का याद, ऑलवेज 1 मार्क इज इक्वल टू 1.5 मिनट्स. दिस इज माई गोल्डन रूल. 10 मार्क का समय इंटू 1.5, 15 मिनट का टाइम. जबकि मेरे एग्जाम में एक्चुअली 100 मार्क्स के लिए दे गिव मी 180 मिनट्स, ऐसा देखा तो मैंने. ठीक है, तो वैसा देखा तो आई गेट 1.8, बट मैं हमेशा 1.5 का एम रखती हूँ, बिकॉज आई नो 1.5 का एम रखा तो 1.8 तक जाएगा, पर 1.8 का एम रखा तो फिर ख़त्म नहीं होता है. क्वेश्चन रीड करने को टाइम लगता है ना, कभी मिस्टेक हो गया, सिली मिस्टेक हो गया, एनीथिंग लाइक दिस, तो कभी इधर अभी सिली मिस्टेक हो गया, कुछ नहीं कर सकते हम लोग. तो इसके लिए यू हैव टू बी केयरफुल, योर अंडरस्टूड? तो ये मल्टीप्लायर हमेशा याद रखने का. अब ये क्वेश्चन मैक्सिमम 4 मार्क्स का आएगा, 4 मार्क्स इंटू 1.5, 6 मिनट्स के टाइम में ट्राई. पहली बार नहीं होगा, सेकेंड टाइम नहीं होगा, बट धीरे धीरे विल सी योर सेल्फ इम्प्रूविंग. ओके, इफेक्टिवली स्पीड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एकदम आई विल टीच यू स्लोली स्लोली स्लोली, यहाँ पे तुमको लगेगा वाह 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 कितना अच्छा है, बट जब एग्जाम में जाओगे, पढ़ाई करोगे, तभी क्या कुछ किया ही नहीं हमने क्लास में ठीक से. स्पीड इज अ मस्ट, एकदम स्टार्टिंग में नहीं, बट धीरे धीरे सी ए एस के एंड में स्पीड पे जाना है. ओके, चलो प्रॉब्लम नंबर 5. Export Incorporated issued prospectus inviting applications for 5 lakh shares. Whole issue was underwritten. So this will be what? Gross liability. Applications were received for so many shares, of which marked were so much. Marked ka total lo. Aagaya 440. Matlab kitna unmarked? 10,000. Kar sakenge ye sam bhi? कर सकेंगे या नहीं? सेम 6 मिनट्स. ओके, अभी नहीं, अभी नहीं, होमवर्क 2 सम्स होमवर्क के लिए.
अब भी तुमको अगर सम करना है तो डू एग्जाम क्वेश्चन प्रॉब्लम नंबर 6, 4 मार्क का एग्जाम क्वेश्चन है, 1.5 का मल्टीप्लायर, 6 मिनट्स एंड योर टाइम हैज स्टार्टेड। चलो 6 मिनट्स, सी यू पॉइंट छोटा सा साइड में करो। तुमने रॉन्ग बोला क्या? फिफ्थ सम में 4:30 था योर मार्क्ड एप्लीकेशंस। हाँ ठीक है ना, अनमार्क जो भी रहेगा दैट यू हैव टू डू फॉर होमवर्क एनीवेज। 6 सम, योर टाइम हैज स्टार्टेड। 4 मिनट, 6 मिनट्स। सिक्स मिनट्स के पहले ही हो गया। अनमार्क्ड कितने? अनमार्क्ड एप्लीकेशंस 3 लाख। ओके, सो 15, 25, 10 माइनस 12, 25, 8.5 एंड उसमें फिर कौन नेगेटिव हो गया क्या? बी 0 हो गया लेकिन, है ना? तो बी को दो ही मत, 3 लाख फिर इन दोनों को इक्वली देना है ना? नहीं, 15:2
टेन, 3:2, एंड फाइनल लाइबिलिटी कितना आया फिर अंडर राइटर्स? 1,20,000, एंड बी का डैश एंड सी का 30,000. आ गया सबको? कूल. नाउ नेक्स्ट कंसेप्ट विच आई एम स्टार्टिंग राइट नाउ, बट वील बी डूइंग इट इन मोर डिटेल टुमारो. ओके, एक दो सम्स कर सकेंगे हम लोग जितना कंसेप्ट मैं सिखा रही हूँ उसके बाद. और एक चीज़ यहाँ पे, देर आर टू थिंग्स इन्वॉल्व, आई विल टेल यू व्हाट. जो लास्ट कंसेप्ट आई लेफ्ट इन दैट इंपॉर्टेंट टर्म्स, फर्म अंडरराइटिंग. नाउ इट्स टाइम टू अंडरस्टैंड व्हाट इज फर्म अंडरराइटिंग. ओके, तो फर्म अंडरराइटिंग का मतलब, द वर्ड सेज इट, फर्म. इतना कन्फर्म तुमको बाय करना ही है. मेरे अग्रीमेंट में ये लिखा है, मेरे कॉन्ट्रैक्ट में अंडरराइटिंग के लिखा है कि यू हैव टू बाय सर्टेन मिनिमम नंबर ऑफ शेयर्स. अब हम लोग इतना कमीशन देते हैं, हम लोग इनको अंडरराइटर्स को अपॉइंट करते हैं, तो हम लोग उसमें एक ऐसा क्लॉज भी डाल सकते हैं कि पब्लिक को वो शेयर्स देंगे नहीं, हम लोग सर्टेन नंबर ऑफ शेयर्स यू विल हैव टू बाय एंड दैट इज मिनिमम. ओके, सो दैट इज कॉल्ड फर्म अंडरराइटिंग. ओके, फर्म इज वॉट द प्रोमिस यू हैव मेड वाइल साइनिंग द कॉन्ट्रैक्ट दैट यू विल बाय द शेयर्स इन माई कंपनी. ओके, फर्म इज वेन यू आर इशूइंग शेयर्स टू पब्लिक. समझ लो, आउट ऑफ टोटल, अगेन लेट से 100,00,000 शेयर्स दैट यू हैव इशूड टू द पब्लिक. ओके, इसमें से हमने बोला है कि 10,00,000 फर्म अंडर राइटिंग है. सो इसका मतलब 10,00,000 शेयर्स वो अंडर राइटर्स को बाय करने ही है, कुछ भी हो जाए, बिकॉज दे प्रोमिस मी दैट मिनिमम नंबर. तो हम पब्लिक को इशू करने के टाइम पे वी ओनली इशू 90,00,000, बिकॉज ये 10,00,000 ऑलरेडी सोल्ड है, समझ लो. ठीक है, अब 90,00,000 में से पब्लिक बोलता है वी विल बाय 70,00,000, या पब्लिक ने 70,00,000 ही बाय किया. सो माइनस 70,00,000, इसका मतलब अंडरराइटर विल हैव टू बाय द रिमेनिंग 20,00,000. वो अलग प्रॉमिस है उसका कि पब्लिक ने नहीं बाय किया तो आई विल बाय, राइट. और ये अलग प्रॉमिस है कि मिनिमम इतना तो आई विल बाय ओनली. सो इसका मतलब व्हाट इज हैपनिंग, आई एम बाइंग अ टोटल ऑफ 30,00,000. 10,00,000 स्टार्टिंग में एज अ पार्ट ऑफ माई कॉन्ट्रैक्ट, और 20,00,000 जब सब्सक्रिप्शन होगा तब मालूम पड़ेगा कितना पब्लिक ने नहीं बाय किया, वो 20,00,000 आई विल बाय. सो ऐसा करके 30,00,000 मेरा टोटल लाइबिलिटी हुआ. अगर समझ लो पब्लिक ने पूरा 90,00,000 सब्सक्राइब कर लिया, तो आई विल हैव टू बाय नथिंग अंडर अंडर राइटर्स लाइबिलिटी, बट आई हैव टू बाय अंडर फर्म. तो मेरा टोटल लाइबिलिटी अभी भी 10,00,000 है, मतलब मिनिमम 10 तो प्रोमिस्ड है मेरा. ओके, दैट इज कॉल्ड फर्म अंडर राइटिंग. अब फर्म अंडर राइटिंग के टू ट्रीटमेंट्स आ दे. ओके, छोटा सा चार्ट है, यू राइट डाउन दैट. फर्म अंडर राइटिंग, गिव द हेडिंग फर्म अंडर राइटिंग. ओके, देर आर टू वेज ऑफ ट्रीटिंग फर्म अंडर राइटिंग. बेनिफिट ऑफ फर्म अंडर राइटिंग इज गिवन टू इंडिविजुअल अंडर राइटर्स. And benefit of firm underwriting is not given to individual underwriters. Benefit of firm underwriting is given to individual underwriters. ये क्या है, जब हम क्वेश्चन करेंगे तुमको समझ में आएगा, लेकिन इसका ट्रीटमेंट क्या है वो मैं अभी समझा रही हूँ. ओके, सी, जब फर्म अंडर राइटिंग तुम प्रोमिस करते हो मुझे, राइट, एक बात तो कन्फर्म्ड है, उतना लाइबिलिटी आई वुड बी सेइंग कि वो तो कंपल्सरी है तुम्हारा, करेक्ट. सो इन दैट केस, अभी जो मैंने एग्जाम्पल लिया था, आई वॉज कंसिडरिंग वन अंडर राइटर योर, है ना, मैंने बोला 10,00,000 उसने प्रॉमिस किया. बट अगर जॉइंट अंडर राइटर्स है, तीन है, चार है अंडर राइटर्स,
और फर्म अंडरराइटिंग का कंसेप्ट है. तो ये बात तो कंफर्म है कि फर्म अंडरराइटिंग विल गेट माइनस फ्रॉम योर ग्रॉस लायबिलिटी, क्योंकि उतना तो यू हैव टू बाय, भले एंड में हम उसको ऐड करके टोटल लायबिलिटी कैलकुलेट कर लेंगे, दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी. नाउ इन दिस केस इफ यू वॉन्ट टू गिव द बेनिफिट टू इंडिविजुअल अंडर राइटर्स, मीन्स एवरी इंडिविजुअल अंडर राइटर शुड गेट, जितना मैंने प्रॉमिस किया उसका बेनिफिट मुझे मिलना चाहिए, जितना मैंने प्रॉमिस किया उसका बेनिफिट मुझे मिलना चाहिए. आई एम सेइंग इसका मतलब ये है इट विल बी ट्रीटेड लाइक अ मार्क्ड या अनमार्क्ड. इधर देखो, मार्क्ड में हम क्या करते हैं, तुम्हारा बेनिफिट तुमको ही मिलता है, तो फर्म जितना तुमने प्रॉमिस किया उसका बेनिफिट तुमको ही मिलेगा. इन सिंपल वर्ड्स इसका ट्रीटमेंट विल बी लाइक, या योर फर्म एप्लीकेशंस आर ट्रीटेड लाइक मार्क्ड एप्लीकेशंस, आर ट्रीटेड लाइक मार्क्ड एप्लीकेशंस. इन सिंपल वर्ड्स जो भी मार्क्ड है, जैसे तुमको क्रेडिट मिलता है वैसे ही फर्म का तुमको ही क्रेडिट मिलेगा. इज दैट क्लियर? बट अगर मैं बोलूं कि नहीं बाबा, फर्म अंडरराइटिंग का बेनिफिट इंडिविजुअल को मत दो, इंडिविजुअल को मत दो, सबको तो देना ही है ना, लाइक अनमार्क्ड, मैं किसी एक को नहीं देती हूँ, मैं सबको देती हूँ, तो इसलिए भी सबको ही देंगे. पर सबको देंगे तो इसका मतलब अनमार्क्ड के रेशो में, मतलब अनमार्क्ड के जैसे आएगा ना इसका वर्किंग. तो हियर दे आर ट्रीटेड एज व्हाट, अनमार्क्ड एप्लीकेशंस. फॉर्म एप्लीकेशंस आर ट्रीटेड एज अनमार्क्ड. This is what the treatment is. And I'm repeating this. Anyways, benefit underwriters को देना है, individually देना है या totality में देना है, वो मेरा point है. Benefit तो उनको ही जाएगा. Benefit in the sense उतना उनका liability कम होगा. Liability मतलब GL में से कम होगा. Final में liability है उनका वो. That is a promise. ठीक है? Right? तो अब लॉजिकली इफ आई थिंक, इफ आई टेल यू बेनिफिट शुड बी गिवन, बेनिफिट शुड बी गिवन, तो ये स्टेप्स में कहाँ पे आएगा? जीएल तो हम पहले लिखते हैं, फिर क्या लिखेंगे? लेस. फर्म पहले लिखेंगे, फिर मार्क लिखेंगे, फिर अनमार्क लिखेंगे. मेक सेंस? क्योंकि फर्म को हम लोग को मार्क जैसे ट्रीट करना है, तो पहले उसको माइनस करेंगे फिर मार्क. डन. इफ आई टेल यू नहीं नहीं बाबा ऐसे करना है तुमको, अनमार्क्ड, बेनिफिट नहीं देने का उनको इंडिविजुअली, तो फिर तो कब? पहले माइनस क्या करेंगे? जीएल में से माइनस मार्क्ड, मार्क्ड के बाद माइनस अनमार्क्ड एंड फर्म का टोटल भी लिया तो चलेगा. क्यों अनमार्क्ड एंड फर्म का टोटल? फिर अनमार्क्ड लिखो, फिर फर्म लिखो, दोनों को एक ही रेशो में लेना है ना, तो इससे अच्छा टोटल लेके उसको माइनस कर दो. माइनस तो करना है, बट कौन से स्टेप पे करना है, दैट्स इंपॉर्टेंट. गॉट इट? यस, श्योर. इसका मतलब जब दिस सिचुएशन है, फर्स्ट वन, मार्क्ड जितना तुम्हारा है तुमको उसका क्रेडिट मिलेगा. लेकिन जब सेकेंड सिचुएशन है अनमार्क्ड में, तुमको जीएल के रेशो में बेनिफिट मिलेगा. उसमें जितना तुमने प्रॉमिस किया उसका बेनिफिट, इसमें सबको बेनिफिट इन द जीएल रेशो. ओके, सो विच इज अ बेटर थिंग एक्चुअली? फर्स्ट वन. फर्स्ट वन इज डेफिनेटली बेटर, लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट पे डिपेंड करता है और सम में क्या दिया उसके ऊपर. ठीक है, सम में दे टेल यू कि बेनिफिट देना है, बेनिफिट नहीं देना है. ठीक है, अच्छे से पढ़ने का, क्योंकि एक वर्ड का खेल है. बेनिफिट इज गिवन, बेनिफिट इज नॉट गिवन. वो नॉट वर्ड मैंने पढ़ा नहीं, मेरा आंसर रॉन्ग. 8 मार्क्स गए मेरे, इट इज 8 मार्क्स. फॉर्म आ गया, 8 मार्क्स आ गया. समझा मेरा पॉइंट? और सेकेंडली, अगर नहीं बोला है सम में कि फॉर्म देना है, बेनिफिट नहीं देना है, तो अपना क्या जाता है? दोनों बेनिफिट बेचारों को. ठीक है, अगर बोला नहीं तो ऑलवेज बेनिफिट देने का और नोट भी लिखने का. समझा मेरा पॉइंट? So this is clear now? Yes? So can you tell me the steps over here? GL minus firm minus marked minus unmarked, surplus इधर उधर करो, final liability जो भी आएगा, this will be underwriter's normal liability, yeah? Plus firm, you will get total liability. इस side में steps कैसे रहेंगे? GL minus marked minus unmarked and firm का total in GL ratio. Then surplus इधर उधर whatever, and finally again add firm to get your total liability. बस इतना ही फर्क है. अब I'll show you the sums, तुमको समझेगा. Now see problem number. I am not solving the sum, but I'm just showing you कैसे रहता है.
प्रॉब्लम नंबर 9 फॉर एग्जांपल, सिर्फ देखो हाँ, लाइक आई एम रिपीटिंग, हम लोग कल सॉल्व करने वाले इसको. 9 सम में दोनों दिया ना, कैलकुलेट द लायबिलिटी ऑफ ईच अंडर राइटर अज्यूमिंग बेनिफिट इज गिवन, बेनिफिट इज नॉट गिवन. क्लियरली बोला है. 11 में कुछ बोला है? 11 में कुछ भी नहीं बोला, इसका मतलब व्हाट? बेनिफिट दो, कुछ नहीं बोला तो देने का. 12th में एग्जाम का 8 मार्क्स का क्वेश्चन, क्या दिखा है? बेनिफिट दिया है नहीं दिया है? नहीं दिया है. किधर बोला है? लास्ट लाइन में, जहां बंदा ठीक से पढ़ता भी नहीं है. देखो, कैलकुलेट लाइबिलिटी ऑफ अंडर राइटर, बस आई एम हैप्पी, लाइबिलिटी ऑफ अंडर राइटर, इमीजिएट स्टेटमेंट चालू. और आगे क्या लिखा है? अज्यूमिंग दैट बेनिफिट इज नॉट गिवन. सम में ही अच्छे से देखने का पहले, नहीं तो अपना अजम्पशन यही रहेगा. इज दैट क्लियर? एंड आई एम रिपीटिंग, बेनिफिट देना है उनको, माइनस करना ही है. किधर से माइनस करना है? तुम्हारे हिसाब से तुमको मिलेगा, अगर तुमको बेनिफिट मिलने वाला है इंडिविजुअली. इंडिविजुअल नहीं मिल रहा है, बस सबको टोटल मिल रहा है, तो फिर जीएल के रेशियो में मिलेगा. लिख दो ये पॉइंट, सिर्फ इतना लिखो. एंड लाइक आई सेड, वी विल डू द सम्स टुमारो एंड वी विल कंपेयर ऑल्सो. वो एक सम में दोनों है ना, उसे वी कैन कंपेयर कि लाइबिलिटी में क्या फर्क पड़ता है. यस, जब हम लोग को टोटल लाइबिलिटी पूछा है ना अंडर राइटर्स का, तो दोनों ही केस में एंड में ऐड करने का, क्योंकि ये जो मैं कैलकुलेट कर रही हूँ नॉर्मल लाइबिलिटी है. वी हैव टू लाइबिलिटीज, नॉर्मल लाइबिलिटी प्लस फर्म अंडर राइटिंग इज इक्वल टू टोटल लाइबिलिटी. ऐड एंड में कर देने का, सो आई गेट माई टोटल. समझ में आया? पक्का? ठीक है, तो जस्ट बिफोर एंडिंग क्या क्या सीखा आज? सबसे पहले, फर्स्ट व्हाट वी लर्नड, पहले टुडे वी लर्नड आर बेसिक्स, है ना. कौन है अपना फादर ऑफ, हु गिव अस द डबल एंट्री? लुका दी पास्योरी, अपना दोस्त ही है ना. हाँ, हु वॉज ही? एन इटालियन इकोनॉमिस्ट. ओके, एंड इन हिज बुक ऑफ सम इकोनॉमिक्स ही रोट दिस कंसेप्ट ऑफ डबल एंट्री, विच योर 1494. ये जनरल अपना, ओके, इट वॉज नॉट रिलेटिंग टू माई सिलेबस. एडवांस अकाउंट्स का जनरल क्या रहता है सिलेबस, थोड़ा बहुत बेसिक्स हमने रिवाइज किया. एंड देन अंडर राइटिंग में वॉट वी लर्न टूडे, हु इज एन अंडर राइटर, हु गारंटीज दैट इफ पब्लिक डोंट सब्सक्राइब फॉर द इशू देन ही वुड बी सब्सक्राइबिंग फॉर द सेम. ओके, सो फॉर दैट ही इज चार्जिंग अ कमीशन. कमीशन इज एट वॉट रेट? 2.5% फॉर डिबेंचर्स एंड 5% फॉर शेयर्स. मिनिमम, मिनिमम ना, तो बोलने का पूरा मैक्सिमम, एज पर माई कंपनीज एक्ट दिस इज मैक्सिमम रेट एंड दिस इज ऑन द इशू प्राइस अनलेस मेंशन अदरवाइज. ओके, उसके बाद वी लर्न टर्म, वो हो गया. फिर कुछ टर्म्स लर्न किए, लाइक फर्स्ट फुल अंडर राइटिंग, पूरा अंडर राइटिंग. सेकेंड पार्शल, 80%, जैसे एक एग्जाम्पल आया था. तीसरा जॉइंट, सब ने मिल के अंडर राइटिंग किया, सब एक के नीचे एक, राइट. और इस कंपनी का कुछ लेना देना नहीं, सिर्फ मेन अंडर राइटर, सब अंडर राइटर से कुछ लेना देना नहीं. देन वी लर्न मार्क्ड एप्लीकेशंस क्या रहते, विच बेयर द स्टैम्प ऑफ द पर्टिकुलर अंडर राइटर, तो उसके नाम क्या है, तो उससे लाइबिलिटी से कम करने का. और देन वी लर्न अनमार्क, जिसका कुछ भी नहीं, जो सबके लिए बिलोंग करता है, बिलोंग्स टू एवरी वन. देन वी लर्न हाउ टू डिस्ट्रीब्यूट, राइट ऑन द लाइबिलिटी, हाउ टू कैलकुलेट, एक छोटा सा सी यू पॉइंट करके टोटल लेने का, फिर बाद में उसको स्प्लिट करने का, राइट ऑन. एंड लास्टली वी लर्न राइट नाउ फर्म अंडर राइटिंग, जिसके सम्स तो नहीं किए बट कंसेप्ट हो गया है, कल उसके सम्स करेंगे. कल वो होने के बाद, वो जल्दी हो जाएगा, उसके बाद विल गो फॉर अकाउंटिंग. ओके.
Fair enough. That's all. Okay.